Hello, welcome to Electron Physics classes. How are you? I hope you are keeping fit and fine. Today's article is about a very important aspect in our daily life. ऐसा नहीं कि आज हम सिर्फ फिजिक्स पढ़ रहे हैं, मेरे ख्याल से आज हम एक जनरल साइंस पढ़ रहे हैं जो कि हमारी लाइफ में सब जगह हमारे आसपास है। हाँ, हालांकि कुछ समय से शायद हम इसको नज़रअंदाज करते हुए जा रहे थे। हम हमेशा ये बोल रहे थे, नहीं ये नहीं है, इसको छोड़ दो, इसको निगलेक्ट कर दो। किसकी बात कर रहा हूँ मैं? तो whom आई एम रेफरिंग टू, दैट आइडिया दैट इज अ पार्ट ऑफ आवर लाइफ। इज इट समथिंग विच इज इविल और इज इट विच इज अटमोस्ट नेसेसरी? ऑल दीज क्वेरीज आर गोइंग टू बी आंसर्ड इफ आई इंट्रोड्यूस टू यू इनके बारे में। इनके बारे में, yes, on the screen in front of you, that's friction. What's a friction? Friction is a force. It's a kind of a force. Which kind of a force? Is it a fundamental force? No, it's not a fundamental force. Fundamental force ye to char hi hoti hai. Is it a contact force? Yes, it's a contact force. Does it help in energy conservation? No. Does it cause a loss in energy? Yes. Can it be used for some constructive behavior? Of course, yes. Is it evil? Yes, sometimes. Okay, so many aspects of this has to be answered. Is it always there? Tricky question. Mostly. It's mostly around us. In what forms? In what forms? That's the content. What is the origin of it? If it is not a fundamental, what's the origin of it? Is it gravitation in origin? Is it nuclear in origin? Is it electromagnetic in origin? That's the content of today's lecture. See, I have a matchstick in my hand, right? And a matchbox, of course. ये दोनों अलग-अलग कुछ काम के नहीं हैं. Matchstick and the matchbox have nothing to do. Away separated from each other. But then, what happens? What happens? Oh, this burns. Oh. पुराने जमाने में क्या होता था, इलेक्ट्रिसिटी तो होती नहीं थी, तो क्या करते थे, दो पत्थर ले लेते, हमारे पास है नहीं, सो दो पत्थर लेते थे, आपस में घिसते थे, गस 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 गस, और फिर क्या होता था, स्पार्क, आग लगा लेते थे, रोटी पका लेते थे। सो ये मैंने अभी ये करके दिखाया, क्या करते थे, दो सरफेस को आपस में क्या करते थे, रब करते थे। इस आइडिया को हम ट्राइबोलॉजी बोलते हैं, इट्स अ ब्रांच ऑफ द साइंस टू रब, ट्राइबो मीन्स टू रब। And so this is rubbing. Would have seen an aircraft taking up on the runway and there will be the sparks coming out from the wheels of the aircraft. In fact, let me show you something. Let me show you something which is quite interesting over here. It's a part of the Formula One racing. Safe one. See, some things are done very deliberately. You know, in entertainment industry, there is something which is known as a visual effects, of course. We are very entertained by the visual effects. So the first thing is, why do the Formula One cars spark? So the reason is supposed to be friction. This enormous friction between the surfaces in contact with surface, or the tires or the metallic body which is in the lower part of that particular car, and of course the surface on which the car races on. But have you ever thought about it? Is it a deliberate action? कि ऐसा तो नहीं होता है कि ये विजुअल इफेक्ट क्रिएट करने के लिए कि स्पेक्टेटर्स हो बहुत जोर से तालियां बजाए, चीयर अप करें बहुत जोर से, तो ऐसा तो नहीं है कि ये स्पार्क्स डेलिबरेटली क्रिएट करे जाते हैं। यू हिट द जैकपॉट माय फ्रेंड्स। सो दिस आइडिया हैज बीन एक्सप्लोर्ड सो मच दैट द फॉर्मूला वन रेसिंग वॉज एक्चुअली कन्विंस्ड दैट दिस कुड बेसिकली चीयर अप द क्राउड, एंड सो दे वेंट इनटू वेरी टेक्निकल डिटेल्स। You might have seen that the drivers, you might have known this, that the drivers of the Formula One racing are very much interested in the make, kind, engine of the vehicles they are sitting in, because it's actually, they are driving at so enormous speeds that a minor fault can lead to an explosion or skidding of the vehicle. And so there are certain rules in the Formula One racing in which you have to have a certain distance between the floor and like car, chassis. So all those things have to be aspected over there. There was supposed to be a kind of the materials which were used in the lower part of the vehicle, which used to came into the contact. These were Kevlar initially. The Kevlar was supposed to be the material. Later on, the Kevlar was not giving a much of an effect. So this was introduced. That was a titanium. Being a metal, it produced enormous sparkings. Like on a birthday,
We produce that. Ooh. So this is like what? This is produced as a sparking. So deliberate change in the material to generate the sparking effects from the friction, which you can visualize on the runways very easily. It generates the Diwali effect over there. So that's friction. That's friction coming out from the Formula One racing for you. So we use a titaniums over there. Titanium is like a non-metal or a metal. Is this so? Is this a demarcation ki metal hai, non-metal hai, so koi farak padta hai? So how many kinds of the friction in the daily life you are able to see and what we are going to study about it? Definition pe to aayenge hi aayenge hum, definitely. Friction jo hum mool tarike se padhne wale hain, they are supposed to be divided basically into two types of friction we are going to deal. Which two kinds? Let me tell you. The two kinds of the friction which I will be interested in, that is supposed to be dry friction, and the second one is supposed to be the wet friction. These are the two kinds of the friction which we are going to study in finer details. Now, what is a dry friction? Basically, we deal this idea as a solid friction. What is this? A solid friction. And what is a wet friction deals with? It deals with the fluid friction. And my friends, what is the meaning of the fluid? The fluid basically means the liquids and gases combined. Liquids is also a fluid, a gas is also a fluid. So when you talk about the solid friction, it is further subdivided into ideas. Which kind of the ideas? The kind of the ideas are supposed to be as the sliding friction. What is it? The sliding friction. And also into the rolling friction. These are the kind of the ideas. The solid friction divided into the two categories, sliding and the rolling. You know that we have the ball bearings in the cycle for what? For reducing the friction. We know that. But we are now going to study this in the finer details. If we don't use that kind of behavior, if we don't use a wheels in a cart, wheels in our car, then what happened? कार का वजन पता कितना होता है? मेरी कार का 3,32,3,32 किलो का वजन है, फिर मेरा वजन, मेरी फैमिली का वजन, फिर गाड़ी चलाएंगे, चलाओ बिना व्हील्स के चलेगी नहीं। तो क्या करते हैं हम? देयर इज अ लॉट ऑफ स्लाइडिंग फ्रिक्शन ओवर देयर। आप जब उसको धक्का मारेंगे तो स्लाइडिंग फ्रिक्शन लग रही होती है, तो स्लाइड नहीं हो रहा होता। क्या बात है ना, लैंग्वेज से स्लाइड नहीं हो रहा होता, तो हम क्या करते हैं? नीचे व्हील्स लगा देते हैं। व्हील से क्या होता है? वो स्लाइडिंग फ्रिक्शन रोलिंग फ्रिक्शन में कन्वर्ट हो जाता है, फिर क्या होता है? और फिर आराम से गाड़ी चलती है। राइट, तो स्लाइडिंग फ्रिक्शन भी तीन तरीके के। अच्छा, ऐसा है, स्लाइडिंग फ्रिक्शन भी तीन तरीके है। सून वी आर गोइंग टू डिस्कस। एंड व्हाट अबाउट अ फ्लूइड फ्रिक्शन? अ फ्लूइड फ्रिक्शन इज सपोज टू बी बेसिकली, एज आई सेड, इट्स अ लिक्विड फ्रिक्शन एंड इट इज सपोज टू बी योर एयर फ्रिक्शन। सो एयर फ्रिक्शन एंड अ लिक्विड फ्रिक्शन, दिस इज अबाउट द आइडियाज। ये कोई ऐसा नहीं है कि रट्टे मारने, आपको पता ही है कि ऐसा होता है। और जनरली जनरली लुब्रिकेंट्स, ऑयल्स, वार्निशेस, पेंट्स, ये सब चीजें क्या करती हैं? ये सब चीजें फ्रिक्शन को कम करती है जनरली। ये सब क्या है? लिक्विड्स हैं। आपको पता है द फास्टेस्ट ट्रेन द मैगलिव्स, मैग्नेटिकली लेविटेटेड ट्रेन्स, विच आर लाइक वेरी मच अ नॉर्मल थिंग इन द यूरोप एंड इन द फ्रांस। दे वर इंट्रोड्यूस मेनली जर्मनी में है। एंड दे हैव अ स्पीड, ट्रेमेंडस स्पीड ऑफ अराउंड 450 टू 500 किलोमीटर्स एंड अप टू माइल्स पर आवर, ट्रेमेंडस स्पीड। नहीं, यू नो व्हाट हैपेंस, व्हाट डिड दे डू, दे व्हाट डिड दे डू, दे कि जो उनका जो व्हील्स होते हैं इन ट्रेन्स के, वो ट्रैक से थोड़ा ऊपर ऊपर होते हैं, मैग्नेटिकली लेविटेटेड, मतलब उठाए गए होते हैं रिपल्शन से, मैग्नेटिक रिपल्शन से, गैप होता है, जैसे गैप हमारी इंडिया में शताब्दी राजधानी मैक्सिमम स्पीड है उनकी, और उनकी जो स्पीड्स होती हैं दे आर ऑन अ ट्यून ऑफ 140 टू 150 किलोमीटर्स पर आवर। दैट्स द मैक्सिमम दे कैन टच एज पर द बेस्ट कंडीशंस व्हिच वी कैन प्रोड्यूस। रीजन क्या है? कॉन्टैक्ट में मूव करिए तो फ्रिक्शन आएगी, जितना भी कम कर लो आएगी। सो मैक्सिमम स्पीड्स कैन नॉट इंक्रीज, बट ओवर देयर देयर इज सपोज टू बी अ गैप, अ वैक्यूम इज क्रिएटेड है, इवन एयर पार्टिकल्स मिसिंग है, इट्स अ वैक्यूम, देयर इज अ वैक्यूम गैप ओवर देयर। कोई मीडियम नहीं है, न सॉलिड न लिक्विड न वॉटर, न सॉलिड न लिक्विड न गैस, न पानी है, ना एयर है, ना कोई सॉलिड है, कुछ नहीं, वैक्यूम है। सो वॉट? ओ एनॉर्मस स्पीड। फ्रिक्शन बेसिकली रिड्यूसेस द स्पीड। So that's the varieties of the friction we are having.
As the diagrams are suggesting, do you see that this is the air friction? We know we've been neglecting this for a while now. पर अब नहीं कर पाएंगे, अब इस चैप्टर में आ गए, अब नहीं कर पाएंगे, अब रियलिटी में जिएंगे, अब भ्रम वाली दुनिया में नहीं जिएंगे। फिर पानी के थ्रू स्पीड बोट चलाओगे, चलाओगे ना, स्पीड बोट सही है ना, थ्रिल के लिए, थ्रिल के लिए कयाकिंग करोगे, सो इन दैट केस सो फ्रिक्शन आएगी, विल बी द फ्रिक्शन सो गया, स्लाइड करोगे ऑब्जेक्ट को, कोशिश करोगे स्लाइड करने की आएगी, कई बार ऑब्जेक्ट को धक्का मारोगे स्लाइड करेगा, कई बार धक्का मारोगे नहीं हिलेगा, भारी होगा नहीं हिलेगा, हल्का होगा हिल जाएगा। सी दिस इज बॉक्स, स्लाइड हिल गया, ये इसके ऊपर ये रख दिया मैच बॉक्स, इसके ऊपर रख दिया, राइट। अब देखो ये इसको मैंने मूव करा है, नीचे वाला मूव करा बिल्कुल करा सर, देखो दोबारा सर, इसको मैंने मूव करा बिल्कुल सर करा, ऊपर वाला, ऊपर वाला भी मूव करा सर, जादू मिराकल, मैंने तो नीचे वाला मूव करा, ऊपर वाला भी मूव कर गया, नीचे वाला मूव करा, ऊपर वाला भी मूव कर गया, ये कैसे? उन दोनों के बीच में कोई फोर्स होगी सर, नॉर्मली रिएक्शन बेटा, नॉर्मल रिएक्शन तो ऊपर लग रही है, वो थोड़ी ना उसको हॉरिजॉन्टल मूव कराएगी, ये माचिस की डिब्बी, ये किधर मूव करी है सर, इट इज मूविंग हॉरिजॉन्टली, इट इज मूविंग हॉरिजॉन्टली, सो व्हाई इट इज मूविंग हॉरिजॉन्टली, देयर मस्ट बी द रीजन सर, उसके उस फ्रेम के अंदर भैया होगी, बट द डायनामिक्स बेसिकली आस्क अस, क्यूरियोसिटी क्रिएट करता है ये बताने के लिए कि देर मस्ट बी सम फोर्स विच मस्ट बी देयर, तभी उसका मोशन क्रिएटेड है, नहीं तो ये तो रेस्ट पे था, अपने आप तो हिलने नहीं लगेगा, लॉ ऑफ इनर्शिया। अब हमने क्या करा, फोर्स लगे पर उसके ऊपर तो लगा ही नहीं, सो देर मस्ट बी सम अदर फोर्स, और जो विजिबल है वो यही है कि मैच बॉक्स और ये जो डब्बा है ना सैमसंग के फोन का डब्बा, उनके बीच में देर मस्ट बी सम फोर्स विच इज एक्टिंग along the surface, not perpendicular to the surface. देखा कितनी बातें बता रहा हूं मैं साथ। That force must be acting along the surface, तभी तो horizontal लगेगी। Contact force है definitely, पर perpendicular नहीं लग रही। Perpendicular वाली जो है वो उसका वजन balance कर रही है, mastics नहीं तो यहां से गिर जाती, पर अब नहीं गिरेगी, वहीं पर स्थिर है, जमीन पर तो नहीं गिरी ना, यहीं पर स्थिर होगी ना, क्यों? और normal reaction force उसके वेट को बैलेंस करेगी। प्रीवियस लेक्चर है, जिसने नहीं देखा वो जाके देखे, प्लीज वॉच द नॉर्मल लेक्चर, नॉर्मल वीडियो, नॉर्मल वीडियो का मतलब नॉर्मल फोर्स का वीडियो, नॉर्मल कॉन्टैक्ट फोर्स, बट देयर इज हैज टू बी अनदर फोर्स ओवर देयर इन दिस डायरेक्शन, विच डायरेक्शन? अलोंग द कॉन्टैक्ट, अलोंग द कॉन्टैक्ट देयर हैज टू बी द फोर्स, एंड दैट फोर्स माय डियर फ्रेंड्स इज सपोज टू बी द फ्रिक्शन, सो फ्रिक्शन फोर्स विच इज गोइंग टू कम इन टू प्ले। सी वी एट्रीब्यूट मोशन टू फ्रिक्शन, क्या मजेदार वधिया लैंग्वेज है ना, वी एट्रीब्यूट अवर मोशन टू द फ्रिक्शन, we are able to walk, run, swim, repeating, because of the friction, walk, run, swim, skate, because of the friction, add up, we added up, okay, so friction is a necessary evil, what is it, the friction is a necessary evil, we will be focusing on that statement, achhi lagi statement likh leta, friction is a necessary evil, बात सुनिएगा ध्यान से, फ्रिक्शन ऑपोजिस फोर्स, स्टेटमेंट वन, आई फील इट्स इनकरेक्ट, फ्रिक्शन समटाइम्स मे अपोज फोर्स, ऐसा आपको फील होगा, सो प्लीज डोंट गो बाय दिस स्टेटमेंट, डोंट गो बाय दिस स्टेटमेंट, देन देयर इज अनदर वन कमिंग अक्रॉस यू, द फ्रिक्शन ऑपोजिस मोशन, और नाउ दिस लुक्स कूल, दिस लुक्स परफेक्ट, फ्रिक्शन ऑपोजिट मोशन, मोशन हो रहा है, फ्रिक्शन उसका ऑपोजिट लग जाएगी, श्योर अबाउट इट, आप चल रहे हैं, आप चल रहे, यू वॉकिंग, अ मैन इज वॉकिंग, सो लेट्स से अ मैन इज वॉकिंग, तो वेयर इज द मैन, वेयर इज द मैन वॉकिंग देखते हैं, सो द मैन इज वॉकिंग फॉरवर्ड, वेयर फॉरवर्ड इज डायरेक्शन, द मैन इज वॉकिंग, ओके, ही इज वॉकिंग फॉरवर्ड, सो वेयर इज अ फ्रिक्शन एक्टिंग, सो बैकवर्ड, आर यू श्योर, आर यू श्योर अबाउट इट, the friction is acting backward, then how is he walking? Well, how is he walking? See, we say the friction is a force which is responsible for the walking. So let's understand this idea. For this, let me make you understand that what does a man does, he basically applies an action over here on the ground. That's action. Ye baat humne kari hui hai pehle. That's action produced on the ground. And what happens? The ground generates a reaction on him. So that's a reaction force exerted on the foot of the man. R is what? The reaction force. You remember that. And so it is oblique. It is at an angle. So we generate the angle.
So we generate the angle, and this is the angle theta. So we receive two components of the reaction. There is one of the component which is perpendicular over there. That's r cos theta. That's a perpendicular component to the surface in contact. You heard it right. This one is supposed to be your surface in contact. The contact surface. Right. So one of the component over here, which you have seen right now, is supposed to be perpendicular to this particular surface. This surface. Let me draw this neatly. Right. And there is another component over there, which is going to be along the surface. Along the surface. That component is here. That's your component. Which component? That is r sine theta. Where is it acting? It is acting along the surface. And this force is supposed to be in the direction of the motion. And there is no other force. So this force must be responsible for the motion of the man. For the motion of the man. And what is this r sine theta force? This force itself is defined as friction. So what is friction? Friction is a tangential component. What is it? It's a tangential component of the reaction force. What is that reaction? That's the contact force. और किस तरीके की फोर्स है? इट्स अ कॉन्टैक्ट फोर्स. अगर कॉन्टैक्ट नहीं होता तो ये नहीं आती. एंड लेट मी रिमाइंड यू, एवरी कॉन्टैक्ट फोर्स वॉज सपोज टू बी ईएम इन नेचर. ईएम मीन्स इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इन नेचर. सो द फ्रिक्शन जस्ट लाइक अ रिएक्शन और अ नॉर्मल रिएक्शन इज गोइंग टू बी अ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स. द ओरिजिन इज सपोज टू बी द चार्जेस, द इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शन, द इंटर एटोमिक अट्रैक्शन. दैट इज गोइंग टू बी द रीजन or the atomic origin of the friction. We will come to this in the today's lecture. R cos theta ko hum kya bolte hain? N padha hua hai humne, normal reaction, the normal component of the reaction. To dusra kaun sa component hai? Tangential na. Usi ko kya bolte hain? Friction. So it's a friction force is a kind of a contact force, but where does it act? It acts along the surface of contact. Along the surface of contact. Right? So it acts along the surface of contact. See, it's once again a form of EM force, a form of fundamental force. That means it's a Newton third law force. It basically means that we push the ground backwards. So it's pretty good. It's pretty good with what we say. So if I construct the free body of the ground, so this is the surface on which we are moving. So surface is a free body of the surface. So this friction force is going to act in this direction on the surface. So we push it back. So push it back. So if I name this as F, so this R sine theta is labeled as F, the friction force. So on the surface, it acts backward. So for us, it generates a motion. It does not oppose the motion. It generates the motion. So your statement, the statement which you will find exciting, goes wrong. The friction does not oppose motion. In this case, it is generating the motion. So then what is a keyword? What's the keyword? We have discussed this in the opening ideas of the mechanics. That there's nothing known as motion. Oh, what does it mean? There's nothing known as absolute motion. Everything is relative. So the correct keyword is the friction. Register this in your mind, in your heart. The friction opposes relative motion. Relative motion. इससे भी आसान अगर आपको चाहिए, सुन लो फिर. Friction hates slipping. It opposes slipping or the tendency to slip. अगर आप slip करने वाले हैं, मतलब आपकी tendency है कि आप slip करें, मतलब आप बड़े फिसलू इंसान हैं. अब जगह जगह फिसल जाते हैं, स्लिप कर जाते हैं, तो फिर फ्रिक्शन आपकी रक्षा करने को तत्पर है, आपकी सेवा में. द फ्रिक्शन इज अ फोर्स विच इज गोइंग टू अपोज योर टेंडेंसी ऑफ स्लिपिंग या फिर स्लिपिंग. स्लिप कर रहे तो भी फ्रिक्शन पूरी कोशिश करेगी कि आप रुक जाएं और आप फर्दर स्लिप ना करें. और अगर कहीं आपकी टेंडेंसी हो रही है स्लिप होने की, तो फ्रिक्शन पूरी कोशिश करेगी कि आपको बचाए. तो ऐसा है कि यहां पर मानो ये जो बंदा है इसके जो पैर हैं, बंदा तो दिख नहीं रहा, पैर ही दिख रहे हैं, तो ये जो फुट है, इफ दिस वॉज सपोज टू बी ऑन आइस, किसके ऊपर होता? ये आइस के ऊपर होता. इफ इट वॉज सपोज टू बी ऑन द आइस, व्हाट वुड हैव हैपेंड?
अगर ये नीचे आइस होता सरफेस तो फिर क्या होता? अरे तो इसका फुट एक्शन थोड़ी दे पाता, स्लिप कर जाता। द फुट वुड हैव स्लिप्ड हेयर, दिस वुड हैव बीन द डायरेक्शन ऑफ द स्लिपिंग। पीछे फुट स्लिप कर जाता, फुट वुड हैव स्लिप्ड इन द बैकवर्ड डायरेक्शन, एंड देयर कम्स अ फ्रिक्शन, एंड देयर कम्स अ फ्रिक्शन टू अपोज इट। करके देखना आइस के ऊपर बिना स्केट पहने, नंगे पैर खड़े होके, फिर आगे चलने की कोशिश करना, पैर पीछे स्लिप मारेगा, इट विल बी स्लिपिंग बैकवर्ड। तो क्या होगा? द फ्रिक्शन कम्स टू रेस्क्यू, द फ्रिक्शन कम्स टू रेस्क्यू, एंड वेयर डज इट एक्ट? इट एक्ट्स ऑपोजिट टू द टेंडेंसी ऑफ द स्लिपिंग और एक्चुअल स्लिपिंग। सो दैट्स योर फ्रिक्शन, दैट्स हाउ द फ्रिक्शन एक्ट्स, एंड सो वी से नेसेसरी इविल। यू विल नॉट बी एबल टू वॉक इफ द फ्रिक्शन इज नॉट देयर, यू रिक्वायर फ्रिक्शन, एंड दैट हेल्प्स यू टू वॉक, एंड दिस इज अ लाइव एग्जाम्पल ऑफ इट, लाइव स्केचिंग एग्जाम्पल। आप चल के खुद देख ले, लाइव हो जाएगा। So, कितनी बातें समझ में आ रही है? फ्रिक्शन इज सपोज टू बी अ फोर्स विच इज नॉट ऑपोजिंग अनदर फोर्स। फर्स्ट ऑफ ऑल, फोर्स फोर्स को क्यों अपोज करेगी भाई? सो इट्स नथिंग विच इज ऑपोजिंग द फोर्स, पहली चीज। सेकेंड, इट डज नॉट अपोज द मोशन, इनकरेक्ट स्टेटमेंट। सो द कीवर्ड, द फ्रिक्शन अपोजिट्स अ रिलेटिव मोशन। सेकेंड थिंग, इट इज सपोज टू बी एक्टिंग अलोंग द सर्फेस इन कॉन्टैक्ट, एंड द थर्ड इज अ टेंजेंशियल कॉम्पोनेंट ऑफ द रिएक्शन फोर्स। इसका मतलब रिएक्शन फोर्स के दो कंपोनेंट्स हो गए, ठीक? रिएक्शन फोर्स के दो कंपोनेंट्स, सब ऐसे लिख सकते हो आप, द आर वेक्टर इज एन वेक्टर प्लस एफ वेक्टर। एन अपने पहले निपटाया हुआ है, नॉर्मल रिएक्शन फोर्स, नॉर्मल रिएक्शन फोर्स वही है ना, नॉर्मल कंपोनेंट ऑफ द रिएक्शन फोर्स। टेंजेंशियल कॉम्पोनेंट ऑफ द रिएक्शन फोर्स क्या? फ्रिक्शन, करेक्ट, वेरी गुड। इसका मतलब आर जो है मैग्नीट्यूड में विल बी रूट ऑफ एन स्क्वायर प्लस एफ स्क्वायर, ये रिजल्ट आएगा। अंडर रूट एन स्क्वायर प्लस एफ स्क्वायर, क्यों? और दोनों के बीच का एंगल 90 है ना, एन और एफ का। फ्रिक्शन टेंजेंट पे, नॉर्मली रिएक्शन परपेंडिकुलर टू द सर्फेस, एक अलॉन्ग द सर्फेस, एक परपेंडिकुलर टू द सर्फेस, बीच में एंगल 90। रिजल्टेंट अंडर रूट एन स्क्वायर प्लस एफ स्क्वायर, वॉट इज आर? दैट इज अ कॉन्टैक्ट फोर्स। सो दैट इज अ नेट कॉन्टैक्ट फोर्स। वॉट इज एन? कॉन्टैक्ट फोर्स एक्टिंग परपेंडिकुलर टू द सर्फेस। वॉट इज फ्रिक्शन? अ कॉन्टैक्ट फोर्स एक्टिंग अलॉन्ग द सर्फेस। वॉट इज आर? अ नेट कॉन्टैक्ट फोर्स, नेट रिएक्शन फोर्स। Absolutely great. And further, r cos theta is supposed to be equal to n, and the r sin theta is supposed to be equal to f. And r sin theta f, देखो डायग्राम में, you can see already हम देख चुके हैं, और r cos theta कितना है? n. Theta क्या है? Angle with the vertical. बाद में इसको नाम देंगे, very soon. Right? तब के लिए इन equations को रख लेते हैं, equation one, equation two इनको रख लेते हैं, काम आएगी अभी थोड़ी देर में, ये दोनों equation. तो यूजुअल तरीके से फ्रिक्शन नहीं पड़ा ना हमने, है ना, यूजुअल तरीके से। चलो और एग्जांपल देते हैं, और एग्जांपल, बहुत अच्छे वाले एग्जांपल भी होने चाहिए ना हमारे पास। चलो लेकर आते, आपने कन्वेयर बेल्ट देखी है कभी जिंदगी में कि क्या होती है? व्हाट इज अ कन्वेयर बेल्ट? नहीं देखी, चलो दिखाऊं। सुपरमार्केट में मिलती है, एयरपोर्ट पर जाओगे तो मिलती है, फैक्ट्रीज में होती है कन्वेयर बेल्ट, देखी होगी। दैट्स अ कन्वेयर बेल्ट, ये तो डेफिनेशन आ गई। अभी देखेगी भी कन्वेयर बेल्ट, देखेगी एयरपोर्ट में होती है ना, ऐसे लगेज जाता है, आ रहा होता है, इंतजार में बैठे हैं, आ रहा होता है, उसके ऊपर लगेज ऐसे जा आ भी आता है, जा भी रहा होता है, पहले आ रहा होता है फिर जा रहा होता है, हमारे रिलेटिव मूव कर रहा होता है। बेल्ट मूव करिए लगेज वो, देखो देखो ध्यान से देखो, बेल्ट मूव करिए लगेज बेल्ट मूव करिए लगेज दोनों सर। अच्छा, बेल्ट लगेज के रिस्पेक्ट में रेस्ट पर है? यस सर। द बेल्ट लगेज बेल्ट के रिस्पेक्ट में रेस्ट पर है? यस सर। द लगेज इज सपोज टू बी इन अ स्टेट ऑफ द रिलेटिव रेस्ट विद रिस्पेक्ट टू द बेल्ट, राइट? यू वॉच इट अगेन, वॉच इट अगेन, सी द मोशन, पहले तो आ रहा होगा फिर जा रहा होगा। इट इज इन अ स्टेट ऑफ रिलेटिव रेस्ट विद रिस्पेक्ट टू द बेल्ट। इज इट मूविंग? यस। इज अ फ्रिक्शन एक्टिंग बिटवीन द ऑन द लगेज और ऑन द कन्वेयर बेल्ट? इज इट? यस और नो? लेट मी एक्सप्लेन टू यू, लेट मी एक्सप्लेन टू यू, इट्स अ ब्यूटिफुल क्वेश्चन, एक्सप्लेन, लेट मी एक्सप्लेन। So let me construct a kind of a belt for you, the conveyor belt. Let's see like this. Let's say this is a belt over here, and it's rotating like this here. So this surface is moving. This surface will be moving towards the right,
Right, so the surface itself is moving with some speed, that is Vc. What is Vc? That's the velocity of the conveyor belt, fine? Okay, ab ek block lete, aur iske upar place karte, think about it. So there is a block which is supposed to be placed on this. Now, is the block moving? Ab hum block ko aise rakhna hai. Block thodi na move kar rahi hai, to abhi aise hi hai na, hamare haath mein static hai. Conveyor belt to lagatar move kar rahi hai, lagatar. Uski speed kitni hai? Vc. Block ki speed kitni hai? Shunya. Shunya. So, what's the velocity of the block with respect to the conveyor belt? That is velocity of the block minus velocity of the conveyor belt. अब यहाँ पे इस समय कब t equal to zero पे जिस समय यह हरकत आप करना शुरू करोगे, लगेज को उस पर रखोगे, ब्लॉक को उस पर रखोगे, उस समय vb zero है, ब्लॉक की कोई स्पीड नहीं है, it's not moving. Then key point, the relative velocity that's equal to minus of vc, कितनी है? Minus of vc. माइनस वी सी, इसका मतलब रिलेटिव मोशन कहां पर है? वीसी का ऑपोजिट. वीसी आगे है, वीसी आगे है, सो रिलेटिव मोशन कहां पर हो गया? पीछे हो गया, पीछे हो गया. अब समझो, देखो इस ब्लॉक की वेलोसिटी है नहीं है. अब ये एक पार्टिकल समझो जो कि इसके ऊपर है. जस्ट इमेजिन अ पार्टिकल ऑन द बेल्ट, देखा ऑन द बेल्ट. अब वो आगे जा रहा है, इसको रखा, अब इसके नीचे जो पार्टिकल है, इसके नीचे वाला जो पार्टिकल है ये वाला, उसको देखो. अब वो तो स्टैटिक है, तो नीचे वाला पार्टिकल जो है, नाम दे, दिस इज अ पार्टिकल पी, दिस इज अ पार्टिकल क्यू. तो जो पार्टिकल क्यू है नीचे वाला, वो तो आगे भाग गया, पर पार्टिकल पी तो वहीं रह गया. तो एक तरीके से नीचे वाले फ्रेम के रिस्पेक्ट में, कन्वेयर बेल्ट के फ्रेम के रिस्पेक्ट में, ये तो पीछे चला गया, क्योंकि एक्चुअली तो वो वहीं रुका हुआ है, लेकिन बेल्ट वाला पार्टिकल तो आगे जा रहा है, तो ये पीछे जा रहा है. इसका मतलब इसकी स्लिपिंग हो रही है पीछे. फ्रिक्शन को ये पसंद नहीं आएगा, फ्रिक्शन को ये बिल्कुल पसंद नहीं आएगा, क्योंकि स्लिपिंग हो रही है. कहां हो रही है? पीछे. और इस फॉर्मूले से भी है, वीबीसी का रिलेटिव मोशन, वीबीसी का मतलब क्या है? रिलेटिव मोशन. रिलेटिव मोशन कहां हो रहा है? पीछे. माइनस ऑफ वीसी पे, पीछे. सो द फ्रिक्शन कम्स टू द रेस्क्यू बिकॉज इट इज स्लिपिंग बैकवर्ड्स. उसका रिलेटिव मोशन पीछे हो रहा है, उसको जाना आगे है, पर वो अभी तो पीछे स्लिप कर रहा है. तो फ्रिक्शन नहीं होती तो गया. फिर फ्रिक्शन है तो अब इसका मोशन जनरेट होगा. सो वेयर इज अ फ्रिक्शन एक्ट्स? दिस इज अ डायरेक्शन ऑफ द स्लिपिंग और दिस इज अ डायरेक्शन ऑफ द रिलेटिव मोशन. सिंस इट इज अ डायरेक्शन ऑफ द रिलेटिव मोशन, पता चल गया ना, माइनस ऑफ वीसी, वीसी आगे, रिलेटिव मोशन पीछे. माइनस वीसी, माइनस मतलब ऑपोजिट टू वीसी, एंड हेंस द फ्रिक्शन ऑन दिस एक्ट्स फॉरवर्ड. ब्लॉक पे कहां लगेगी? फॉरवर्ड लगेगी, क्योंकि उसकी टेंडेंसी ऑफ स्लिपिंग कहां पर है? पीछे. जो ब्लॉक की टेंडेंसी ऑफ स्लिपिंग है, दैट इज बैकवर्ड. सो फ्रिक्शन एक्ट्स ऑन इट फॉरवर्ड, फॉरवर्ड इट जनरेट्स द मोशन. एक एग्जांपल नहीं दिया मैंने कि जनरेटिंग द मोशन का. वॉकिंग एक एग्जांपल दिया है मैंने ऑलरेडी, रनिंग दूसरा हो गया. वॉकिंग एंड रनिंग दो हो गए, एक ही वाले. चलो कन्वेयर बेल्ट दूसरा हो गया, सेकेंड एग्जाम्पल. It escalates your concept that the friction is necessary for us. Evil क्यों है बाद में देखेंगे. Right now it's necessary for us. मार्ची के डब्बी ना खत्म हो जाए, वैसे घर में सब जगह लाइट है सब. ओह, सांस लेने में pollution. So friction is evil. Friction is evil. It is going to cause a loss in energy. अब ये जो जल गया, खत्म हो गया, वो वापस तो नहीं आया. So it's evil. इस तरीके से it is going to convert energy. It is going to convert energy. The friction between the surface is going to convert the energy. उस मुद्दे पे आएंगे sooner. Now for the current scenario क्या होगा? अब इसमें acceleration आ जाएगी, क्योंकि force आ गई. Equation लिखोगे f equal to ma. कितनी f equal to ma? Acceleration आ जाएगी f upon ma. मान लो एक्सेलेरेशन कॉन्स्टेंट मान लो. सो देन यू कैन अप्लाई द इक्वेशन वी इज इक्वल टू यू प्लस ए टी. इनिशियल स्पीड ब्लॉक की कितनी थी? ब्लॉक के लिए लगा रहे, इनिशियल स्पीड ब्लॉक के लिए कितनी थी? जीरो. सो प्लस एक्सेलरेशन जितनी लग रही है एफ बाई एम इन टू टी, तो उसकी स्पीड बढ़ने लगेगी. सो द स्पीड ऑफ द ब्लॉक इज नाउ गोइंग टू इंक्रीज. ये सिनेरियो क्रिएट हो गया, क्योंकि उसके ऊपर फोर्स लग गई, फ्रिक्शन आ गए अलॉन्ग द सर्फेस, मोशन जनरेट करा, एक्सेलरेशन है, स्पीड बढ़ने लगी, बढ़ने लगी. जो बेल्ट है ना कन्वेयर बेल्ट,
वो सप्लाई से कनेक्टेड है, इस कनेक्टेड टू सब सप्लाई। वो सप्लाई क्या करती है, उसकी स्पीड को कांस्टेंट रखती है, उस पर फ्रिक्शन लगती होगी पीछे, उसकी स्पीड हो सकता होगी कम हो रही होगी, लेकिन वो सप्लाई है वो उसको एक एनर्जी प्रोवाइड करती रहती है जिससे बेल्ट की स्पीड कांस्टेंट है, वीसी कांस्टेंट है, कीप इट, द वीसी इज कांस्टेंट। एंड देन व्हाट हैपेंस, एंड देन व्हाट हैपेंस इज बिकॉज ऑफ दिस इन द फ्यूचर टाइम वेरी सून टी इक्वल टू टी नॉट बाय व्हाट इज गोइंग टू हैपन, द स्पीड ऑफ द ब्लॉक इज गोइंग टू इंक्रीज एंड सम टाइम एट सम पॉइंट ऑफ टाइम द स्पीड ऑफ इट इज गोइंग टू बिकम हाउ मच वीसी। पहले जीरो थी पर स्पीड बढ़ी थी, कभी ना कभी वीसी के बराबर हो जाएगी, कभी ना कभी वो टाइम क्या है टी नॉट। उस समय जो उसके नीचे वाला पार्टिकल है, वही वाले पार्टिकल है पीएन क्यू, तो नीचे वाला जो पार्टिकल है उसके नीचे उसकी स्पीड कितनी, उसकी तो पहले से वीसी है, वो तो कॉन्स्टेंट है। अब क्या हुआ, अब ये हुआ इस इंस्टेंट पे टी नॉट पे रिलेटिव वेलोसिटी लिखो, किसकी, ब्लॉक माइनस ऑफ वीसी, ब्लॉक की कन्वेयर बेल्ट के रिस्पेक्ट में, पर इस समय तो ब्लॉक की वेलोसिटी तो खुद वीसी हो गई, तो वीसी माइनस वीसी कितना होता है जीरो, सो देर इज नो रिलेटिव मोशन नाउ, देर इज नो रिलेटिव मोशन, सो देर फॉर द फ्रिक्शन डज नॉट एग्जिस्ट। कोई पूछे फ्रिक्शन की एग्जिस्टेंस क्या है, रिलेटिव मोशन, मोशन नहीं रिलेटिव मोशन। अभी भी मोशन होगा ऊपर वाले का, अभी भी मोशन होगा नीचे वाले का, पर एक दूसरे के रिस्पेक्ट में नहीं है, सो रिलेटिव मोशन नहीं है। फ्रिक्शन के लगने की वजह खत्म, फ्रिक्शन के लगने की वजह खत्म, द फ्रिक्शन डज नॉट एक्ट। इफ देयर इज अ रिलेटिव मोशन और देयर इज अ टेंडेंसी ऑफ द रिलेटिव मोशन, देन ओनली द फ्रिक्शन कैन एक्ट कम इनटू द सिस्टम। कैसे आती है, टेंजेंशियल, क्या है, कॉन्टैक्ट फोर्स, कौन सी वाली, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक नेचर, पर आती क्यों है, बिकॉज ऑफ द टेंडेंसी ऑफ द रिलेटिव मोशन और एक्चुअल रिलेटिव मोशन अब नहीं है, सो द फ्रिक्शन फोर्स ओवर एयर विल बी जीरो एंड देयर फॉर नाउ द वीसी विल नॉट चेंज फर्दर। द ब्लॉक की स्पीड पहले जीरो थी, वीसी हो गई, अब नहीं बदलेगी और अब वो उसके रिस्पेक्ट में रिलेटिव रेस्ट पे रहेगा, सो नाउ द ब्लॉक इज इन द स्टेट ऑफ रिलेटिव रेस्ट विद रिस्पेक्ट टू बेल्ट। अब फ्रिक्शन नहीं लगेगी, लेकिन पहले क्या था, पहले रिलेटिव मोशन था, द रिलेटिव मोशन एग्जिस्ट किसके बीच में, बिटवीन द ब्लॉक सरफेस, क्या बोला मैंने, देखो पूरा ऑब्जेक्ट देखना ही नहीं है मुझे, उसका सरफेस देखना, द सरफेस इन कॉन्टैक्ट, द ब्लॉक सरफेस एंड द बेल्ट सरफेस, क्योंकि है एंड देयर फॉर द फ्रिक्शन एग्जिस्ट। और फ्रिक्शन कैसे लगी, कहां लगी, बता दिया, कितनी नायाब बातें आपको फ्रिक्शन के बारे में पता चल रही है, राइट। सो द फ्रिक्शन एक्ट्स, नई स्टेटमेंट आ गई हमारे पास, क्या स्टेटमेंट आ गई अब हमारे पास, जो हमने सीखी अभी, दैट द फ्रिक्शन ओरिजिनेट्स ड्यू टू एग्जिस्टिंग रिलेटिव मोशन और टेंडेंसी ऑफ रिलेटिव मोशन, और द टेंडेंसी ऑफ रिलेटिव मोशन। So now, since I have already explained to you this particular idea of the relative motion, so time has come to now think about a lot about this, where it says, when the surface in contact move relative to each other, the friction between the two surfaces converts the kinetic energy into heat. Now this comes as an aspect, a bonding of the mass. So, is form mein, there is a motion which is visible to you. दोबारा से, इस फॉर्म में देयर इज अ मोशन विच इज विजिबल टू यू, मतलब अपर ऑब्जेक्ट इज स्लाइडिंग रिलेटिव टू द लोअर ऑब्जेक्ट, सो रिलेटिव मोशन एग्जिस्ट कर रहा है, देन द नेचर ऑफ द फ्रिक्शन, व्हेन एवर द रिलेटिव मोशन एग्जिस्ट, हमने दो बातें बोली, फ्रिक्शन ओरिजिनेट्स ड्यू टू एग्जिस्टिंग रिलेटिव मोशन और टेंडेंसी, इफ द रिलेटिव मोशन एग्जिस्ट देन then the nature of the friction is termed as kinetic friction. क्या बोलेंगे, kinetic friction. So what is a kinetic friction? It's a friction which arises because of the relative motion between the bodies, existing relative motion between the bodies, like the bonding of the mass stick. So you can see that there is supposed to be the relative motion. Relative motion. There is this. See, I'm keeping this stationary. I'm keeping this stationary and I'm moving this on this. Relative to this,
एंड सो द फ्रिक्शन एग्जिस्ट एंड इज अ लिविंग प्रूफ फॉर वॉट ऑफ द नेक्स्ट पार्ट. वॉट इज द नेक्स्ट पार्ट? इट सेज दैट बाय द यूज ऑफ फ्रिक्शन क्रिएटेड बाय रबिंग द पीसेस ऑफ द वुड टूगेदर वी कैन स्टार्ट अ फायर. कैन स्टार्ट अ फायर. सो वॉट इज दैट? इट्स एन आइडिया ऑफ द कन्वर्जन ऑफ एनर्जी. So it basically converts the energy into what? Into heat energy, light energy. Woh gayi, nikal gayi, ab to gayi, waste ho gayi. Friction kabhi fundamental force nahi hai. It's not a fundamental force. What arises from the, as we have discussed, the fundamental electromagnetic force. Se baat discuss kar chuke. So now, we are going to understand that how does they basically behave, how does they act, and how what is the theory behind that. So we're going to discuss about this idea. So coming to the atomic origin of the friction. So coming to that origin. That's atomic origin of the friction. The atomic origin. Now let me explain to you the atomic origin. It's very simple. Now see that. हमारे पास ये दो surface हैं. Perfectly chicken smooth surface हैं दोनों. चमचम आते हुए, shining. पेंट वेंट लगा रखा है बढ़िया से, शाइन मार रखी है दोनों पे, तो बिल्कुल स्मूथ है. फ्रिक्शन तो होगी नहीं, होगी ना? देखो बिल्कुल, पर होगी. क्यों होगी? देर इज समथिंग विच इज नॉट विजिबल टू यू बाय द नेकेड आई. हाँ, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप जैसा और रेजोल्यूशन वाला देखोगे तो शायद दिखे. व्हाट यू विल बी एबल टू सी? विल बी एबल टू सी डिफॉर्मेशन इन द सर्फेस. जैसे बिल्कुल सर्फेस है ना, बिल्कुल स्मूथ है, चिकन बिल्कुल स्मूथ सर्फेस, पर इसमें डिफॉर्मेशन है, दिख नहीं रही है नेकेड आई से. मेरी आंखों की रेजोल्यूशन नहीं है ना उतनी, तो नहीं दिख पा रही. पर ऐसा नहीं है कि इसका मतलब कि नहीं है उसके अंदर, बिल्कुल है. देर आर डिफॉर्मेशन इन दिस, इररेगुलरिटीज, कुछ भी बोलो. मैं तीन लैंग्वेज लिख देता हूं. देर इज सपोज टू बी डिफॉर्मेशन, या तो डिफॉर्मेशन बोलो या फिर आप इररेगुलरिटीज बोल सकते हो. और जो करेक्ट लैंग्वेज है उसको हम बोलते हैं एस्पेरिडीज. अब बोलोगे सर एस्पेरिडीज का मतलब क्या होता है? जो ऊपर दोनों चीजें लिखी हैं वही. दीज आर द एस्पेरिडीज. सी दिस, ये जब जो ले, ये जो दिख रहे अजीब से, दांत के डायग्राम नहीं है, दांत नहीं है हमारे, टीथ नहीं है हमारे, ये क्या इरेगुलरिटीज है सरफेस में, जो कि आपको नेकेड आई से विजिबल नहीं होती. दे आर एट माइक्रोस्कोपिक लेवल्स, दे आर एट एटॉमिक लेवल्स, दीज डिफॉर्मेशन आर देयर. This now feels like a crack. It's not actually cracked. But the layers which are there, इसमें ना ये layers हैं, layers हैं. वो जो layers हैं, they are not basically perfectly in binding with each other. Not perfectly in binding means, जैसे ये pages हैं. हमें क्या लगता है कि ये जो नीचे वाला page होगा, इसके ऊपर वाला जो page होगा, वो उसके ऊपर perfectly sticked है. ऐसा नहीं है. हमें ऐसा लग रहा है कि जो जैसे ये इसके दो पेजेस जो होंगे अब हमने इसको ऐसे ऐसे बंद कर दिया तो वो दोनों परफेक्ट कॉन्टैक्ट में आ गए. ऐसा नहीं है. हमें लग रहा है एक का एरिया A1, दूसरे का एरिया बी A1, ए और ए, और दोनों बिल्कुल पूरे के पूरे एरिया में कॉन्टैक्ट में आ गए. ऐसा है नहीं. द एक्चुअल कॉन्टैक्ट पॉइंट्स आर नॉट एग्जैक्टली वॉट इज विजिबल फ्रॉम द नेकेड आई. एज यू कैन सी, हर सर्फेस में एस्पिरिटीज है, हर सर्फेस में, every surface. So there are asperities in this surface, these are asperities in the lower surface. Asperities ka matlab samjha chuka. And there are asperities in the upper surface also. Friction is always an idea which is relative. Iska matlab hum jo bhi discussion karenge hamesha do surface ke baat karenge, single surface ke koi existence nahi hai. It's always a relative motion. So two surfaces in contact. So there is asperities in the upper surface also. So that means it creates an idea कि asperities हमेशा होती है, कम हो सकती है, ज्यादा हो सकती है, पर होती है हमेशा, always there. और फिर क्या होती है यार, ये मजेदार है. जैसे pieces of puzzle होते हैं, उनको रखते हैं, अजीब अजीब shape के होते हैं, पर एक दूसरे में fit हो जाते हैं. Yes, they fit. So they also get fit like this. देखो यहाँ पे fitting से feel हो रही है, ये fitting से feel हो रही है, यहाँ पे fit हो रहे हैं एक दूसरे में, fit हो रहे हैं. इसको हम टेक्निकल लैंग्वेज में बोलेंगे इंटरलॉकिंग्स. क्या बोलेंगे? इंटरलॉकिंग्स. देखो इसमें उतनी इंटरलॉकिंग नहीं है, देयर इज अ लेस इंटरलॉकिंग, है ही नहीं इनफैक्ट ना. इसमें देयर इज अ रिलेटिवली मोर इंटरलॉकिंग्स.
आपस में लॉक होना शुरू हो गए। अब ये क्या बात है? अब ये ऐसा है, देखो ऊपर से फोर्स लगा रहे थे हम, नीचे से भी लगा रहे थे, इनको प्रेस कर रहे थे, प्रेस प्रेस कर रहे थे। जैसे इसको मैंने टेबल के ऊपर रखा तो अपने आप प्रेस हुआ, वो ग्रेविटी फोर्स है, उसकी वजह से प्रेस हो रहा है, प्रेस हुआ है ना, प्रेस हुआ। अगर प्रेस हो रहा है तो फिर इंटरलॉकिंग होगी, और अगर मैंने इसको ज्यादा जोर से दबा दिया तो इंटरलॉकिंग और स्ट्रांग हो जाएगी। समझ आ रही कि नहीं आ रही है? और स्ट्रांग हो जाएगी इंटरलॉकिंग। सो इंटरलॉकिंग आर गोइंग टू डिपेंड अपॉन दिस फोर्स, एंड ये फोर्स क्या करिए, प्रेशर जनरेट करिए, जनरेटिंग द प्रेशर। फॉर दैट हाई इंसिडेंट प्रेशर इज गोइंग टू जेनरेट मोर इंटरलॉकिंग, राइट? सो लेट मी राइट दैट, दैट इज अ हाई इंसिडेंट प्रेशर जो कि मैं लगा रहा हूं उसके ऊपर, हाई प्रेशर। सो हाई इंसिडेंट प्रेशर जनरेट्स मोर इंटरलॉकिंग। सो बहुत ही सिंपल सा आइडिया हो गया। ओके, सो देन व्हाट हैपेंस, देन व्हाट हैपेंस, अब आ जाते हैं मुद्दे पर। अब हमने क्या करना है, ऊपर वाले सरफेस को नीचे वाले सरफेस के रिलेटिव मूव करना है। सो ये जो ऊपर वाला सरफेस है ना, ये वाला सरफेस, दिस सरफेस, इसको नीचे वाले सरफेस के रिलेटिव, ये नीचे वाला सरफेस है, ये नीचे वाला सर्फेस है, ज्यादा सर्फेसेस इन कॉन्टैक्ट बेसिकली। देखा आपको गैप दिखाया मैंने थोड़ा सा, है नहीं, मतलब रख दिया हमने उसके ऊपर। अब मैंने क्या करना है, ऊपर वाले को इसके रिलेटिव मूव करना है बाय अप्लाइंग द फोर्स लाइक दिस। मुझे लग रहा है कि नीचे जो सर्फेस है एक परफेक्टली प्लेन है, वो मैंने सीख लिया, ऐसा नहीं है। देयर आर सपोज टू बी एस्पिरिटीज ओवर देयर, डिफॉर्मेशंस है एटॉमिक लेवल पर, एटम्स कैसे होते हैं स्फेरिकल से, इसलिए डायग्राम में ऐसे दिखा दिया। ये देखो इस तरीके से। अब ये क्या है, हवा हवा हवा, हमें लग रहा था पूरा का पूरा कॉन्टैक्ट में है, ये इसके ऊपर रखा, ये पूरा का पूरा कॉन्टैक्ट में लग रहा है। अब निकाल देंगे सर, देखो इतना भाई, इतना एरिया इतना कॉन्टैक्ट में है, नहीं है, बिल्कुल नहीं है। द एक्चुअल पॉइंट्स ऑफ कॉन्टैक्ट आर वेरी लेस, द ट्रू कॉन्टैक्ट एरिया ऑब्जर्व करो बहुत ही कम आ रहा है, ये बहुत ही कम है, ये तो कुछ पॉइंट्स पे कॉन्टैक्ट आ रहा है। फॉर दिस रीजन वेरी सून वी आर गोइंग टू राइट अ लॉ फॉर द फ्रिक्शन दैट इट इज इंडिपेंडेंट ऑफ द एरिया ऑफ द कॉन्टैक्ट। वाई इट इज गोइंग टू बी इंडिपेंडेंट ऑफ द एरिया ऑफ द कॉन्टैक्ट, द सॉलिड फ्रिक्शन, द स्लाइडिंग फ्रिक्शन, रीजन बिकॉज द ट्रू कॉन्टैक्ट एरिया इज सपोज टू बी फार लेसर देन वॉट इज यू आर विजुअलाइजिंग। आपको विजुअलाइज पूरा हो रहा है, ये पूरा लेंथ बाय ब्रेथ है, बोलेंगे सारा कॉन्टैक्ट में आ गया, पर नहीं है, द ट्रू कॉन्टैक्ट एरिया इज लेसर। That's the reason. That's the reason which we'll be talking about. Siri ko kya ho gaya? The reason which I have told you will explain to us that the sliding friction is independent of area of contact. It's not going to depend upon the area of the contact. Right? So, see, there are misconceptions, and the misconceptions have to be removed. अगर मैं आपसे ये क्वेश्चन पूछ लेता, फॉर एग्जाम्पल मैं आपसे पूछ लेता कि ये ब्लॉक रखा हुआ है ग्राउंड पे, और अब ये बड़ा ब्लॉक रखा हुआ है ग्राउंड पे, ऐसे, अब किस में फ्रिक्शन ज्यादा आएगी जब मैं इसको खींचने की कोशिश करूंगा, तो किस में फ्रिक्शन ज्यादा आएगी? सो आप बोलते हैं इसका एरिया ज्यादा उसकी वजह से, तो ऐसा नहीं है, ये आर्टिकल वो समझा रहा है। दिस आर्टिकल इज एक्सप्लेनिंग दैट बिकॉज द ट्रू कॉन्टैक्ट एरिया इज सपोज टू बी दैट। अब बात क्या है, सरफेस के नेचर पे आती है, सरफेस के नेचर पर आती है, मतलब लेट मी एक्सप्लेन, सी दिस, सी दिस इज अ सरफेस, दिस इज अ सरफेस ऑन विच आई एम सपोज टू मूव समथिंग। अब मैंने इसको ऐसे रखा, ये मूव नहीं कर रहा, मैंने इसको हल्का ऐसे फ्लैट रखा हुआ था, अब मैंने इसको उठाया, हल्का सा उठाया, अभी ये पूरा मूव नहीं कर रहा, थोड़ा करूँगा, अभी नीचे स्लाइड करेगा, थोड़ा टिल्ट करा तो स्लाइड करेगा। अब टिल्ट एंगल इतना रखा हुआ, इतना रखा हुआ तो ये स्लाइड, अब रुका हुआ है, ज्यादा टिल्ट करूंगा तो गिर जाएगा। अब मैं इसको लार्जर इससे दिखाता हूँ, इससे दिखाता हूँ, ऐसे रखा, टिल्ट एंगल कम है, अभी टिल्ट एंगल कम है, ये पूरा हॉरिजॉन्टल थी, अब इसका टिल्ट एंगल क्रिएट करा, अब मैंने इस पर रखा और ये स्लाइड कर रहा है, और ये स्लाइड करके नीचे आ गया, इतने से टिल्ट एंगल। रीजन, सरफेस स्मूथ, सरफेस स्मूथ। मैंने क्या करा, इसके ऊपर ये रगेड सा सरफेस रख दिया, इसको पर लगा दिया रगेड सरफेस। अब इसके ऊपर सेम रखता हूँ, सेम रखता हूँ, मैंने इसके ऊपर सेम रखा, ठीक है, और अब मैंने थोड़ा लार्जर एंगल ले लिया, कम एंगल पे तो था ही, लार्जर एंगल ले लिया, अब भी ये स्लाइड नहीं करा। देखो ध्यान से देखो,
अब भी ये स्लाइड नहीं करा, अब भी नहीं करा, लार्जर एंगल भी नहीं करा, ये हटा दो, इसको हटा दो, अब ये देखो ये करिए। सो इट्स अबाउट द नेचर ऑफ द सर्फेस, इट्स अबाउट द एवरी सर्फेस है डिफरेंट काइंड ऑफ एस्पिरिटीज। अब दो सर्फेस का मैच है तो उनकी जो इंटरलॉकिंग्स होंगी वो डिपेंड करेगी ना कि हर एक के अंदर इंडिविजुअल एस्पिरिटीज कितनी है। सो सिंपल, एंड दैट गिव्स राइज टू द आइडिया ऑफ द फ्रिक्शन। एंड नाउ व्हाट हैपेंस, लिसन, नाउ व्हाट हैपेंस, सपोज आई ट्राई टू मूव दिस ब्लॉक रिलेटिव टू दिस। अब तो ऐसा होता कि आप क्या करते कि दोनों को इकट्ठे ले जाते तो कोई भेदभाव नहीं आता दोनों में, पर आपने क्या करा, नीचे वाले के ऊपर फोर्स ही नहीं लगाई, नीचे वाले पे फोर्स ही नहीं लगाई, ऊपर वाले पे फोर्स लगा दी, दोनों में भेदभाव क्रिएट कर गया, रिलेटिव मोशन क्रिएट कर दिया। इस पॉइंट पे, इन पॉइंट्स पे, सरफेस पे रिलेटिव मोशन क्रिएट हो गया है, ऊपर वाला आगे जाएगा, अब इस वजह से फ्रिक्शन आएगी। इतनी आसानी से ये मूव नहीं करने वाला ऊपर वाला, क्यों, भाई बंधु है दोनों, आपस में जुड़े हुए, उनके मॉलिक्यूल्स आपस में अट्रैक्टेड है, एटॉमिक ओरिजिन समझ में आ रही है, दे आर अट्रैक्टेड टू ईच अदर, आपस में बॉन्डेड हैं। अगर आप ऊपर से फोर्स लगा दें वो बॉन्ड टूटेंगे ताही तो आगे जाएगा, इतनी आसानी से बॉन्ड थोड़ी टूटेंगे। तो आप क्या कर रहे हैं, इसके ऊपर आपने जो ब्लॉक रखा है, ये ब्लॉक है ना, ये ब्लॉक है ऊपर वाला, नीचे वाला जो टेबल है, नीचे वाले टेबल के मॉलिक्यूल है ब्लू वाले, ऊपर वाले हरे वाले किसके हैं, वो ब्लॉक के मॉलिक्यूल है, आपने उन पे आगे फोर्स लगा दिए, एक्सटर्नल फोर्स लगा दिए है, उनको अलग करना चाहते हैं नीचे वाले से, होंगे नहीं इतनी जल्दी, दे आर गोइंग टू शो रेजिस्टेंस टूवर्ड्स अ रिलेटिव मोशन, दैट रेजिस्टेंस टूवर्ड्स अ रिलेटिव मोशन अपीयर्स इन द फॉर्म एज अ फ्रिक्शनल फोर्स। एटॉमिक लेवल पे इट्स अ रेजिस्टेंस व्हिच इज कमिंग बिकॉज ऑफ इनर्शिया, वो आगे नहीं जाना चाहते हैं, वो उसी फॉर्म में, उसी बॉन्डेड फॉर्म में रहना चाहते हैं, पर आप फोर्स लगा के बॉन्डिंग तोड़ना चाहते हैं, सो दे जनरेट अ फोर्स इन द ऑपोजिट डायरेक्शन ऑफ द फोर्स अप्लाइड, एंड सो दैट फोर्स एक्ट्स इन दिस डायरेक्शन, एंड दैट एक्सप्लेन इज टेंजेंशियल नेचर, इज एक्टिंग अलोंग द सर्फेस इन कॉन्टैक्ट ऑपोजिट टू द अप्लाइड फोर्स। अगर आप परपेंडिकुलर फोर्स लगाएंगे तो उससे थोड़ी ये सर्फेस एक दूसरे के रिलेटिव मूव करेंगे, which means that you have applied a tangential force, so the reaction, the opposition which is coming is also in the form of a tangential force between the two surfaces in contact, and that's the origin of the friction. So what's the origin in few words? Every surface has visible or non-visible asperities. Aap ek regmal hota hai, regmal sandpaper, dekha hoga aapne, jab ghar mein paint hota hai to pehle us regmal se kya karte hai, ghisai karte hai. अब रेगमाल में विजिबल डिफॉर्मिटीज है, विजिबल है, सब में नहीं होती है, राइट? सो एवरी सर्फेस हैज विजिबल और नॉन विजिबल डिफॉर्मिटीज और एस्पिरिटीज। व्हेन टू सच सर्फेसेस आर प्लेस्ड इन कॉन्टैक्ट एंड स्लाइडेड रिलेटिव टू ईच अदर, देन दीज एस्पिरिटीज विद इन द सर्फेस गेट्स इंटरलॉक्ड, विच गिव्स राइज टू अ फोर्स ऑपोजिंग द एक्सटर्नल फोर्स, दैट फोर्स विच अराइजेस बिकॉज ऑफ दिस इंटर एटॉमिक इंटर मॉलिकुलर इंटरलॉकिंग्स इज ऑरिजिन ऑफ द फ्रिक्शन फोर्स। क्लियर है? वेयर डज इट एक्ट? अलोंग द सर्फेस, अलोंग द टेंजेंशियल डायरेक्शन, एंड हाउ डज इट एक्ट? इट एक्ट्स टू अपोज द रिलेटिव मोशन। करेंटली अभी रिलेटिव मोशन क्रिएट भी नहीं हुआ, जनरेट भी नहीं हुआ, तो भी यह लग रही है रोकने के लिए, अभी विजिबल मोशन नहीं है, अभी विजिबल मोशन नहीं है तो भी ये लग रही है, ऐसी फोर्स को जो रोकती है मोशन होने से, रिलेटिव मोशन होने से, इस फॉर्म ऑफ फ्रिक्शन को बोलते हैं स्टैटिक फ्रिक्शन। एक है कि ऑलरेडी मोशन हो रहा है, ऑलरेडी स्लिपिंग हो रही है और अब मैं लग के उसको रोक रही हूं, दैट्स अ काइनेटिक फ्रिक्शन, एंड दिस इज अ फॉर्म, वो कहती है यार पहले मोशन होगा, पहले स्लिपिंग होगी फिर लग के उसको रोकना पड़ेगा, उससे बेहतर है स्लिपिंग होने ही ना दो, स्टार्ट ही नहीं होने दो। सो दैट आइडिया इज अ स्टैटिक फ्रिक्शन, इट डज नॉट अलाउ द मोशन टू बिगिन इटसेल्फ, दैट्स एन आइडिया नोन एज अ स्टैटिक फ्रिक्शन। सो ऑरिजिन ऑफ फ्रिक्शन डन है, आपको मैंने बात समझा दी है, अब हम बढ़ते हैं, थोड़ा आगे आर्टिकल बढ़ाते हैं टूवर्ड्स द
काइंड्स ऑफ द फ्रिक्शन विच वी आर गोइंग टू डिस्कस एंड टू एन आर्टिकल विच इज डिफाइंड एज अ कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन. वेरी इंपॉर्टेंट आर्टिकल इज अ कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन. सी अब हमने ये बताया कि फ्रिक्शन नेचर और सरफेस पर डिपेंड करती है, तो हमें उसका पैरामीटर बताना पड़ेगा कि किस सरफेस के लिए कितना है, बताना पड़ेगा, एक्सपेरिमेंट करना पड़ेगा जिससे पता चले कि भाई कितना है, कितनी फ्रिक्शन है. तो उस एक्सपेरिमेंटल एनालिसिस से जब हमें पता चलता है कि नेचर और सरफेस के ऊपर बिहेवियर ऑफ द फ्रिक्शन डिपेंड करती है, तो उसके लिए हमने एक फिजिकल टर्म बनाई, उस फिजिकल टर्म को बोला कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन. इसको हम डिनोट कैसे करते हैं, विद द सिंबल म्यू, एम यू ग्रीक सिंबल है, म्यू ऐसे लिखते हैं, दिस इज द म्यू एज अ सिंबल. This denotes what the coefficient of the friction, on what factor does it depends? It only depends upon basically the nature of the surfaces in contact. So I'm writing that. The coefficient of friction only depends upon, only, no other factor, only depends upon nature of surfaces in contact. आपको कोई ऐसा क्वेश्चन आए कि एक ब्लॉक है जिसका मास 10 किलो है, दूसरे का 20 किलो है, दोनों सेम मटेरियल से बने हैं, तो किसमें कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन की वैल्यू ज्यादा आएगी? सेम आएगी, क्योंकि दोनों सेम मटेरियल से बने हैं. सो इट बेसिकली डिपेंड्स अपॉन द नेचर ऑफ सरफेस, द नेचर ऑफ मटेरियल विच इज यूज फॉर बिल्डिंग दैट सरफेस और सरफेसेस. अगर एक ऑब्जेक्ट है, ब्लॉक है, उसके ऊपर आपने 10 न्यूटन फोर्स लगाई, और उसी मटीरियल से बना हुआ एक और ऑब्जेक्ट है, उसके ऊपर आपने 20 न्यूटन फोर्स लगाई, तो व्हाट विल बी द अमाउंट ऑफ द फ्रिक्शन? सेम आएगी, सेम आएगी. जब वो मूव कर रहे होंगे सेम आएगी, क्यों? नेचर ऑफ द फ्रिक्शन इज सेम. क्लियर है? आइडेंटिकल ऑब्जेक्ट्स मेड ऑफ द सेम मटेरियल विल हैव द सेम फ्रिक्शन. रीजन बिकॉज ऑफ द मटेरियल. सो इट ओनली डिपेंड्स अपॉन द नेचर ऑफ द सर्फेस इन कॉन्टैक्ट. ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन क्रॉस चेक करने की कोशिश करता है आपसे. सो अब इसका फॉर्मूला चाहिए हमारा, तो फॉर्मूला है हमारे पास, द म्यू इज सपोज टू बी इक्वल टू एफ अपॉन एन. वॉट इज म्यू? दैट इज सपोज टू बी इक्वल टू एफ अपॉन एन. What is F? That is a friction force. So, मैं उसको usually small f से लिखता हूँ, तो वही लिख रहा हूँ. That is small f upon n. और इसी के through हम law of friction के अंदर enter कर जाएंगे. So, how it is defined? It's a ratio of the frictional force resisting the motion of the two surface to the normal contact force. तो पढ़ा हुआ है हमने. So, f upon n के ratio से आपको क्या मिलता है? Mu मिलता है. और mu क्या है? Ratio of the force है. दो अलग अलग किस्म की forces है. एक होगी friction force, जो कि basically contact force है. दूसरी होगी normal force, वो भी बेसिकली कॉन्टैक्ट फोर्स है. एंड दोनों की यूनिट्स क्या होंगी? एसआई यूनिट्स, न्यूटन. सो इट बिकम्स डायमेंशनलेस, यूनिटलेस. सो हेंस इट इज सपोज टू बी अ डायमेंशनलेस क्वांटिटी बिकॉज इट इज कमिंग फ्रॉम द रेशियो ऑफ द फोर्सेस. नाउ म्यू हैज वैल्यूज, इट हैज वैल्यूज. अब म्यू कैलकुलेट कैसे करते हैं, मैं उसके ऊपर भी आऊंगा. इसकी वैल्यूज है, अब इसकी वैल्यूज क्या है पहले उसको ध्यान लगाते हैं. पहली बात, इट्स ऑलवेज बिटवीन द सर्फेसिस इन कॉन्टैक्ट. सो ये कुछ स्टैंडर्ड वैल्यूज है. दिस इज फॉर द रबर ऑन द ड्राई कंक्रीट, मतलब जो हमारे गाड़ी के टायर्स होते हैं जब वो रोड के ऊपर चलते हैं, तो यूजली उनके बीच में फ्रिक्शन होती होगी, तो उसका जो ऑर्डर होता है स्टैटिक फ्रिक्शन का, दैट्स 1.0. इट्स अ प्रीटी हाई फ्रिक्शन. सो द म्यू वैल्यू कैन बी 1 एंड इज फॉर मोस्टली ऑन द रबर ऑन द कंक्रीट. कंक्रीट मतलब रोड के ऊपर. देन इफ यू मेक वेट कंक्रीट, तो लिक्विड सर्फेस आ जाएगा, तो लिक्विड सर्फेस की वजह से फ्रिक्शन कम हो जाएगी. देखो 0.7 हो गई. नेचर ऑफ सर्फेस बदल दो, वुड ऑन वुड ले लो, सो इट बिकम 0.5. ठीक. और देख लो, स्टील ऑन स्टील ले लिया आपने ड्राई, तो 0.6. अगर आपने ऑयल कर दिया उसको, और ये ट्रेमेंडसली कम हो जाएगी, 0.05 हो जाएगी. द वैल्यू फॉर द कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन, द फ्रिक्शन कोएफिशिएंट गिव्स यू एन आइडिया दैट हाउ मच फोर्स इज गोइंग टू बिल्ड अप. कितनी फोर्स बिल्डअप होगी उसका आइडिया देती है. राइट. सो इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट है. डायमेंशन नहीं है, यूनिट्स नहीं है, इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट है. इट गिव्स यू एन आइडिया कि कितनी फोर्स बिल्डअप होगी. बिल्डअप होगी मतलब देखो, एफ जो रिजल्ट है दैट इज गोइंग टू बी डेवलप्ड फ्रॉम दिस आइडिया ओनली, दैट एफ विल कम आउट टू बी एज फ्रॉम हेयर एज म्यू इन टू एन, फ्रॉम हेयर म्यू इन टू एन. तो म्यू इंपॉर्टेंट है. अगर म्यू नहीं है तो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन जीरो है, एन होगा तो फ्रिक्शन नहीं होगी. सो म्यू तलाश नहीं कि म्यू कितना है. इट डिपेंड्स अपॉन द नेचर ऑफ द सरफेस. यूजुअली आप क्या देखोगे कि ज्यादातर वैल्यूज, देखो ज्यादातर वैल्यूज जो है
ज्यादातर वैल्यूज जो हैं दे आर लेस देन वन मोस्टली, पर ऐसा नहीं है दैट दे कैन नॉट बी मोर देन वन, ऐसा नहीं है, मिसकॉन्सेप्ट मत पालना, ज्यादातर लेस देन वन है। एंड वन मोर फैक्ट, चेक दिस, काइनेटिक फ्रिक्शन की जो वैल्यूज आ रही हैं वो स्टैटिक फ्रिक्शन से कम आ रही है, किसी भी केस में देख लो, 0.7 इज लेस देन 1, 0.5 इज लेस देन 0.7, 0.3 लेस देन 0.5, 0.1 लेस देन 0.14 एंड सो द वैल्यूज आर कमिंग लेसर, से ये इस केस में इक्वल है, पर यूजुअली दे आर सपोज टू बी लेसर, सो यूजुअली दे आर लेसर, सो व्हाई इट इज सो वी विल आंसर। सो फर्स्ट ऑफ ऑल द म्यू फॉर द काइनेटिक इज सपोज टू बी लेस देन द म्यू फॉर द स्टैटिक, ये हमने ध्यान रखना है, क्यों है अभी आंसर करेंगे। So, is it so that like the mu value can be more than one? Is it possible that the value for the mu becomes more than one? We say yes, it is possible. When it is possible? Reason one, if we have high incident pressure. अगर बहुत ज़्यादा pressure होगा तो, अगर आप दोनों को दबा देंगे पूरी तरीके से तो क्या होगा? अरे interlocking से इतनी strong हो जाएंगी फिर friction बहुत बढ़ जाएगी. So mu will become more than one. Reason number one. Reason number two. एक्स्ट्रा स्मूथ सर्फेस, यू गॉट ट्रिक्ड, क्या बोला मैंने? एक्स्ट्रा स्मूथ सर्फेस, आप बोलेंगे सर एक्स्ट्रा स्मूथ सर्फेस होगा तो सर फ्रिक्शन कम हो जाएगी, ऐसा नहीं होगा, एक्स्ट्रा स्मूथ में, स्मूथ पे कम होती है, एक्स्ट्रा स्मूथ में बढ़ जाती है बुरी तरीके से, सर क्यों? देखो बहुत आसान, देखो जब ये दोनों सर्फेस है तो इनकी एस्पिरिटीज थी, ये वाली नीचे वाले सर्फेस की भी थी एस्पिरिटीज, ऐसा सो कहीं कहीं पर इंटरलॉकिंग थी, मोस्टली तो नहीं थी, बहुत ही मिनिमम जगह पे इंटरलॉकिंग हो रही थी, बाकी जगह हो ही नहीं रही थी, द ट्रू एरिया ऑफ द कॉन्टैक्ट वॉज एनी वे लेसर, सो इसका मतलब जो बॉन्डिंग है वो वीक है, बॉन्डिंग वीक है तो आराम से हिल जाएगा ऊपर वाला जब फोर्स लगाओगे, इसका मतलब फ्रिक्शन यहाँ पे क्या है? वीक है, द फ्रिक्शन इज स्मॉलर, फ्रिक्शन कम है, तो फ्रिक्शन क्यों कम है? रीजन बिकॉज द म्यू इज लेसर, म्यू की वैल्यू कम है। आपने क्या करा? घिसा है इसको मजे से, घिसा, घिसके क्या करा? एक्चुअली में स्मूथ बना दिया, देखने में नहीं, एक्चुअली में, तो ऊपर वाला सरफेस ऐसा और नीचे वाला सरफेस ऐसा, अब तो ये पूरे बैठ गए एक दूसरे पे, ये तो परफेक्ट इंटरलॉकिंग्स हो गई हैं सब जगह, सब जगह ट्रू कॉन्टैक्ट डेवलप हो गया है। अरे भाई ये तो भाई भाई मिल गए, इतने सारे भाई भाई मिल गए, पहले तो कम भाई मिल रहे थे, कहीं कहीं पे ट्रू एरिया ऑफ द कॉन्टैक्ट वाज लेसर बट द ट्रू एरिया ऑफ द कॉन्टैक्ट ही बढ़ गया, ये तो इतने सारे जुड़ गए, अब खींचो बहुत मुश्किल होने वाली है, फ्रिक्शन बढ़ गई है, क्यों? म्यू की वैल्यू बढ़ गई है, कब? अरे जब आपने ज्यादा स्मूथ कर दिया तो परफेक्ट इंटरलॉकिंग्स हो गई, इट जनरेट्स ऑलमोस्ट परफेक्ट, क्या बोलूंगा? ऑलमोस्ट परफेक्ट इंटरलॉकिंग्स, and therefore the trick question that extra smooth surfaces increases the friction, chapti hui chappal, ghise hue joote, ghisa hua tire road pe istemal na kare, janleva ho sakte hain, friction nahi hai usme, ghis gaye, aapne dekha hai jab aap nayi chappal khareedenge naye joote khareedenge piche dekha hai kabhi joote ke upar ki sundarta dekhte hain, sole dekhte hain, sole dekhte hain sir, बारिश हो गई तो मैचेस हो नहीं रहे आजकल, बारिश हो गई फील्ड वेट हो गई, क्या करते हैं प्लेयर्स, सॉकर प्लेयर्स, फुटबॉल प्लेयर्स या अपने हॉकी प्लेयर्स या फिर क्रिकेट वाले फील्डर्स क्या करते हैं? स्पाइक्स पहनते हैं, पहनते कि नहीं पहनते? जो जूते होते हैं उसके पीछे देखा अपने ग्रूव्स होते हैं, रोड में भी ग्रूव्स होते हैं, जूते में भी ग्रूव्स होते हैं, तो क्या होता है वो ग्रूव्स और ग्रूव्स आपस में इंटरलॉक करते हैं। टायर्स देखें, नवे नवे टायर, मिशेलिन के टायर्स देखें, बढ़िया वाले टायर्स, एक्सेलेंट टायर्स, सारे टायर्स में होता है, इंडियन मेक्स में भी होता है, आजकल तो वोकल पे लोकल है, सीएट भी, मेट्रो टायर्स पे सब पे ग्रूव्स होते हैं, अरे वो सब गड्ढे वाले टायर देती है, गड्ढे वाले नहीं होंगे तो मुश्किल है, ट्रेडिंग्स बोलते हैं उसको, क्या बोलते हैं? ट्रेडिंग्स बोलते हैं, ट्रेडिंग्स ऑन इट, 8 mm की मिनिमम ट्रेडिंग होनी चाहिए, 8 mm की, अगर नहीं है आपका टायर बर्बाद है, और अगर कहीं वो ट्रेड 2 mm का रह गया ट्रेड, आपको वर्नियर कैलिपर डाल के अंदर चेक करा जाता है कि कितनी मिलीमीटर की ट्रेडिंग है, ग्रूव्स की ट्रेडिंग होती है, अगर वो 8 mm नहीं है तो टायर मत खरीदिएगा, घिसे हुए होंगे, बेवकूफ बना रहा है आपको सेलर, मिनिमम 8 mm, अगर कहीं वो 1 से 2 mm रह गए तुरंत टायर बदलो, जाने वाले हो आप, टाटा होने वाली है आपकी, फ्रिक्शन इतनी कम हो जाएगी रोड फ्रिक्शन रोक नहीं पाएगी स्लिपिंग को, फिर गाड़ी जाएगी आपकी मस्ती से।
म्यू मोर देन वन के रीजन नंबर टू एक्स्ट्रा स्मूथ सर्फेस, रीजन नंबर वन हाई इंसिडेंट प्रेशर, एनी अदर रीजन? अच्छा ये बताओ, म्यू जो है वो सिमिलर सर्फेस के बीच में ज्यादा होगा या डिसिमिलर सर्फेस के बीच में ज्यादा होगा? सोच के बताओ, पॉज करो, सोचो, म्यू सिमिलर सर्फेस के बीच में ज्यादा होगा डिसिमिलर सर्फेस के बीच में ज्यादा होगा? सर डिसिमिलर, क्योंकि सोचने को बोला था, ऐसे तो नहीं बोला था, जो मन में आए बोल दो। म्यू इज ऑलवेज मोर बिटवीन द सिमिलर काइंड ऑफ सर्फेस, क्यों? भाई भाई के बीच में बॉन्डिंग ज्यादा होगी, भाई भाई के बीच में बॉन्डिंग ज्यादा होगी तो फ्रिक्शन कोफिशियंट भी ज्यादा आएगा। सो इन जनरल म्यू इज हायर फॉर सिमिलर सर्फेसेस यूजुअली। मतलब अगर आप वुड को किसी और के साथ देखो, वुड को वुड के साथ देखें, तो कंपैरेटिवली हो सकता है वुड और वुड की ज्यादा आएगी। रीजन मैंने बता दिया जनरली। अच्छा एक एक कॉम्प्लेक्स आपका खत्म हो गया, मिसकॉन्सेप्ट खत्म हो गया कि म्यू की वैल्यू लेस देन वन भी हो सकती है। मोस्टली ऐसा होता है, मोस्टली ऐसा होता है, म्यू की वैल्यू वन भी होती है रबर और कंक्रीट के लिए, मतलब जब गाड़ी है, सबसे ईजी एग्जाम्पल है ना टायर मूविंग ऑन द रोड। और म्यू की वैल्यू ग्रेटर देन वन वो तो ढूंढ रहे हैं हम, तो बीच में कहाँ डिविएट हुआ? नहीं हुआ, डिविएट नहीं हुआ। तीसरा रीजन ढूंढ रहे हैं, द थर्ड रीजन दैट वाई म्यू इज सपोज टू बी ग्रेटर देन वन, इट इज फॉर मेटालिक सिमिलर सर्फेसिस। म्यू की वैल्यू ज्यादा किसके लिए होती है? सिमिलर सर्फेस के लिए। लेकिन अगर वो सिमिलर सर्फेस मेटालिक हुए, माइंड यू दिस फोर्सेस आर कमिंग फ्रॉम द इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरैक्शंस एंड द मेटल्स देर आर गोइंग टू बी स्ट्रॉन्ग आयोनिक बॉन्डिंग्स इन मेटल्स देर इज सपोज टू बी स्ट्रॉन्ग आयोनिक बॉन्डिंग्स एंड देयर फोर बिटवीन द मेटालिक सर्फेसेस यू विल हैव अ हायर फ्रिक्शन। यू सी that in the case of the Formula One racing, we required a titanium. Why did we require a titanium to produce the sparks? We wanted the sparks. We wanted the metal because the friction will be higher. That's going to produce the sparks. इस माचिस के डब्बी को पानी में भिगो के फिर निकाल लोगे, फिर माचिस जलाने की कोशिश करोगे, जलेगी नहीं। देखो आपने देखा होगा कई बार पिक्चरों के अंदर देखा होगा कि क्या होता है कि टायर चल रहे टायर पंचर हो गए, फिर क्या हुआ? जेम्स बॉन्ड की मूवीज में होता है वो ना, टायर का ऊपर वाला वो पूरा निकल के बाहर हो जाएगा, फिर मेटल क्रैंक आ जाएगा और वो रोड के ऊपर जाएगा और आवाज आएगी एक तो गंदी वाली और साथ में स्पार्क्स निकलेंगे। या फिर आप देखें जो आपके एयरप्लेन्स जो रनवे पे रन करेंगे तो उनके जो व्हील्स होंगे दे विल बी स्किडिंग और उस पे तो क्या होते हैं मेटल्स, दे आर स्लाइटली कंडक्टिंग sparks, metal, importance of metal. So metallic similar surfaces. So this is a HODS question basically, higher order question, कि mu की value 1 से ज़्यादा कब कब हो सकते हैं, तीनों reason मैंने बता दिया। And I would like to show you this also in the data, ये बहुत सारा data है यहाँ पे, आप pause करके देख सकते हैं इसको आराम से video को, बहुत सारा data, बहुत सारा, कोई एक आधा नहीं, बच्चे सारे भर भर के कहाँ ढूंढ रहे, मिल ही नहीं रहे सारे, इतने सारे इतने सारे। मोर देन वन वाला देखे, मोर देन वन वाला अगर कुछ मिलता है आपको, देखो कॉपर एंड कास्ट सरें, देखो कॉपर एंड कास्ट सरें, देखो 1.05, देखा कॉपर एंड कॉपर 1.0, देखो हायर वैल्यू से, देखो एल्यूमिनियम एल्यूमिनियम देखो 1.35, एल्यूमिनियम को देखो स्टील के साथ गिर गया नीचे 0.61 हो गया, दोनों मेटल है, एलॉय है, स्टील एलॉय हो गया, मेटल मेटल हायर। सिल्वर सिल्वर चेक करोगे अराउंड 1.5 1.4 1.5 आएगा। सिल्वर इज एक्सीलेंट कंडक्टर, इट्स एन एक्सीलेंट कंडक्टर, दे सपोज टू बी बेटर। मैं चेक करता हूँ सिल्वर का होगा, ये देखो दिस इज देयर, सी दिस सिल्वर एंड सिल्वर इज 1.40। तो मिथ गायब हो गया एक तो आपका ना, मिथ गायब हो गया कि म्यू की वैल्यू 1 से ज़्यादा होती है। एंड से स्टील, स्टील क्या एलॉय होता है तो कंपैरेटिवली वैल्यू कम है, सो यू आर वेल वर्स्ड। वुड के साथ में ज़्यादा आएगी पर सिल्वर सिल्वर की ज्यादा आएगी। सिल्वर सिल्वर की क्यों ज्यादा आएगी? क्योंकि आयोनिक मेटालिक बॉन्डिंग्स होंगी, वुड वुड की कंपैरेटिवली कम आएगी। हाँ वुड वुड की और वुड और प्लास्टिक की देखोगे तो वुड वुड की ज्यादा आएगी क्योंकि वो सिमिलर है। सो कंपैरेटिवली आपको क्वेश्चंस जनरेट हो जाएंगे, क्रिएट हो जाएंगे। सो मुद्दा क्या है, कॉज ऑफ फ्रिक्शन क्या है, एक्सप्लेन कर दिया हमने, दैट इज द इंटरलॉकिंग ऑफ द इरेगुलरिटीज ऑफ द टू सर्फेस ऑपोजिट्स द मोशन ऑफ द वन ऑब्जेक्ट रिलेटिव टू द अदर एंड गिव्स राइज टू द फोर्स ऑफ फ्रिक्शन। So hence the cause is interlocking of irregularities. So idea done है, समझ में आ चुका है आपको। अब मौका है आगे बढ़ने का, आगे बढ़ने का मौका है और आने का मौका है आर्टिकल में, which is known as laws of static or sliding friction। लिखता हूं मैं आपके लिए।
Let me write for you the laws of the sliding friction. So the first law, the force of friction acts in the opposite direction to the relative motion, or the टेंडेंसी ऑफ रिलेटिव मोशन. ठीक है, ये हमने बात समझी है और अब लिखने का समय आया, तो हमने बड़े संपन्न तरीके से उस बात को लिख लिया. दिस इज द लॉ वन एंड नाउ आई एम गोइंग टू फोकस अपॉन द लॉ टू. द फोर्स ऑफ फ्रिक्शन इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द नॉर्मल रिएक्शन एट द कॉन्टैक्ट सर्फेस. नॉट दैट्स इज गोइंग टू जेनरेट द मैथमेटिकल फीचर ऑफ दिस आइडिया. इट सेज दैट द फ्रिक्शन इज सपोज टू बी प्रपोर्शनल टू एन. प्रपोर्शनल टू एन. सी वी डू रिमेंबर वी टॉक्ड अबाउट दैट देर वॉज अ मैन एंड ही वॉज वॉकिंग, सो ही अप्लाइड एन एक्शन ऑन द ग्राउंड विच जेनरोसिटी से उससे रिएक्शन क्रिएट हो गई, और फिर एक एंगल था थीटा, जिससे आर कॉस थीटा इधर क्रिएट हो गया जिसको हमने नॉर्मल बोल दिया, और फिर इधर कॉम्पोनेंट क्रिएट हो गया उसका, दैट इज आर साइन थीटा अलॉन्ग द सर्फेस, इसको टेंजेंशियल कॉम्पोनेंट बोला और उसको हमने फ्रिक्शन का नाम दे दिया. सो दो फोर्सेस क्रिएट हो गई, दैट इज एन एंड एफ. ये आपस में कैसे रिलेटेड हैं, दैट्स वॉट द लॉ नंबर टू स्टेट्स. दोनों कॉन्टैक्ट फोर्स एफ एन, दोनों आर के कॉम्पोनेंट्स है, तो ये आपस में कैसे रिलेटेड है, दैट इज वॉट द लॉ टू स्टेट्स. द रिलेशन बिटवीन बोथ द कॉन्टैक्ट फोर्सेज इज वॉट इज द मीनिंग ऑफ दिस लॉ. अब देखो प्रोपोर्शनैलिटी साइन को रिमूव करना था, देयर एंटर्स द टर्म जो कि हमने इतनी देर से बना ली. क्या बना ली, द कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन, एंड यू गेट योर मैथमेटिकल फॉर्मूला एफ इक्वल टू म्यू इनटू एन. म्यू इज वॉट, दैट्स अ कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन. किस पे डिपेंड करता है, ओनली ऑन द नेचर ऑफ द मटीरियल ऑफ द सर्फेसेज इन कॉन्टैक्ट. Everything is about the surface in contact. Friction कहाँ लग रही है, along the surface of contact. N कहाँ लग रही है, perpendicular to the surface in contact. Mu क्या है, is a coefficient of friction. किस पे depend करता है, on the material which are used for designing the surfaces of contact. Everything is for the idea of the two surfaces in contact, either in a state of relative motion or there is a tendency of relative motion. अगर tendency of relative motion है तो हम उसको static friction बोल देंगे, और अगर एक्चुअली में रिलेटिव मोशन हो रहा था हम उसको क्या बोल देंगे, काइनेटिक फ्रिक्शन बोल देंगे. अगर काइनेटिक फ्रिक्शन लगी रही होगी तो क्या करी होगी, वो साथ साथ में वो कुछ एनर्जी का पोर्शन क्या करी होगी, हीट में लाइट में कन्वर्ट करी होगी, बर्बाद करी होगी एनर्जी. इसलिए फ्यूचर में उसको हम नॉन कंजर्वेटिव फोर्स बोलेंगे, डिसिपेटिव फोर्स बोलेंगे. नॉन कंजर्वेटिव इसलिए क्योंकि वह एनर्जी का नुकसान करेगी, डिसिपेटिव फोर्स इसलिए क्योंकि वो हीट में एनर्जी को वेस्ट करती है. इट डिसिपेट्स एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ हीट. लॉ नंबर टू हो गया. लॉ नंबर थ्री, इंटरेस्टिंग वन. लॉ नंबर थ्री से कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन बनता है, दैट दिस फोर्स ऑफ फ्रिक्शन एफ जो है, द फोर्स ऑफ फ्रिक्शन इज इंडिपेंडेंट ऑफ द एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट. इज इंडिपेंडेंट ऑफ द एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट, completely independent of the area of the contact. Why it is? That we have already answered that. Because the true contact is supposed to be lesser. The reason, of course, the true contact points surface area is much lesser than visible contact. And so the idea does not arise from that. Idea basically arises from the intermolecular bondings, and it's not because of the amount of the surface which is supposed to be in the contact. Okay, and now comes a final law, that is a law number four, the last and the final law for the law of the sliding friction. The law four is this force of friction. Kuch bacha hai? The force of friction is sliding friction is fluid friction ka nahi idea.
नहीं सिर्फ स्लाइडिंग फ्रिक्शन के आइडियाज है, रोलिंग भी नहीं है इसके अंदर, रोलिंग फ्रिक्शन में नहीं है, सिर्फ स्लाइडिंग है। द फोर्स ऑफ फ्रिक्शन इज इंडिपेंडेंट ऑफ वेलोसिटी ऑफ सर्फेसिस। सर्फेस मूव कर रहे हो सकते हैं काइनेटिक फ्रिक्शन के केस में, स्टैटिक में तो नहीं कर रहे, पर काइनेटिक में मूव कर रहे तो आपके दिमाग में सवाल आ सकता है कि सर देखो ये वाला सर्फेस है, ये वाला सर्फेस है, ऊपर वाला सर्फेस v वेलोसिटी से मूव कर रहा है, नीचे वाला सर v नॉट से मूव कर रहा है, तो फ्रिक्शन किस पे? अब मैंने सर v बढ़ा दी तो फ्रिक्शन बढ़ेगी कम होगी, हम बोलेंगे सेम रहेगी, क्यों क्यों? इसे देखो, इसे इस पर डिपेंड करता है सर, ये रीजनिंग थोड़ी हुई, प्रॉपर रीजनिंग दो, ऐसा क्यों, वाई इट इज इंडिपेंडेंट सर? अच्छा फ्लूर फ्रिक्शन में डिपेंडेंट होती है, नोट लिख दो, द फ्रिक्शन फोर्स डिपेंड्स अपॉन द एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट इन फ्लूड फ्रिक्शन। जैसे एक मीटियोर है वो आ रहा है ऊपर से हमारे एटमॉस्फेयर में एंटर करता है, बड़ा होता है मीटियोराइट, बड़ा होता है ना, एंटर करता है, इतना बड़ा एरिया होता है, उसके ऊपर फ्रिक्शन इतनी ज़्यादा लगती है एयर की कि वो बर्न हो जाता है क्योंकि एरिया ज़्यादा होता है, सो फ्रिक्शन इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एरिया ओवर देयर। विल गेट टू रीड दिस एंड द आइडिया ऑफ द विस्कस फोर्सेस, विस्कोसिटी, हाँ वही वाली जिसका कोएफिशिएंट बनाया था, कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी याद है, वो यहाँ यूज नहीं हो रहा है, कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी ईटा यहाँ यूज नहीं हो रहा है, ये फ्लूइड का चर्चा नहीं है, ये सॉलिड्स की चर्चा है, सॉलिड्स का डिस्कशन है। इंडिपेंडेंट ऑफ द वेलोसिटी ऑफ द सर्फेस, ए रीजन बिकॉज दैट लाइक दैट मॉलिक्यूलर बॉन्डिंग्स विच आर देयर, दैट मॉलिक्यूलर बॉन्डिंग्स विच आर देयर आर सपोज टू बी इंडिपेंडेंट ऑफ दिस आइडिया ऑफ द वेलोसिटी, इट डज नॉट डिपेंड अपॉन दैट एंड देयरफॉर इट इज सपोज टू बी इंडिपेंडेंट ऑफ द वेलोसिटी ऑफ द सर्फेस। सी द डायरेक्शन ऑफ फ्रिक्शन, आई विश टू मेक अ नोट ऑन दिस, जो पावर कट हुई है तो मैं थोड़ा सा अजीब सा दिख रहा हूँ, है ना, कोई बात नहीं, बाकी तो सब कुछ वैलिड है। सी द पॉइंट टू नोट ओवर हियर इज दैट द डायरेक्शन ऑफ फ्रिक्शन, अब देखो लाइट गई है, लैग आ गया है ना, थोड़ा सा लाइट जाने की वजह से हुआ है, आ जाएगी लाइट एक मिनट में, द पावर आ जाएगी। नोट नोट वॉट दैट द डायरेक्शन ऑफ फ्रिक्शन, द डायरेक्शन ऑफ पावर इज इन द डायरेक्शन ऑफ द फ्रिक्शन डिपेंड्स अपॉन द रिलेटिव मोशन। रिलेटिव मोशन अगर राइट को है तो फ्रिक्शन कहाँ लगेगी, लेफ्ट को लगेगी, डायरेक्शन ऑफ फ्रिक्शन डिपेंड करता है, मैग्नीट्यूड डिपेंड नहीं करता। सो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन का मैग्नीट्यूड डायरेक्शन डिपेंड करता है, देखा कितना बारीक, कितना एचओडीएस का सवाल है। सो डायरेक्शन ऑफ फ्रिक्शन डिपेंड करता है रिलेटिव मोशन के ऊपर, कि रिलेटिव मोशन कहाँ होगा, स्लिपिंग कहाँ होगी, उसके ऑपोजिट लगेगी, लेकिन जो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन है वो इंडिपेंडेंट होती है वेलोसिटी ऑफ सर्फेस के। एक्सेलेंट, चलो दिस इज एन आइडिया विच आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन टू यू कि दैट व्हाई द फ्रिक्शन इज अ डिसिपेटिव फोर्स, व्हाई इट इज नोन एज अ डिसिपेटिव फोर्स, या फिर उसको नॉन कंजर्वेटिव क्यों बोलते हैं, तो उसका रीजन भी मैंने आपको दे दिया है दैट व्हाई इट इज अ डिसिपेटिव और अ कंजर्वेटिव फोर्स, द रीजन बिकॉज इट कन्वर्ट्स द काइनेटिक एनर्जी इनटू थर्मल एनर्जी। राइट, लेट मी शो यू एन एनिमेशन, थोड़ा टाइम हो गया, थ्योरी थोड़ी देख रहे हैं हम, थोड़े एनिमेशन देखते हैं, लेट अस वॉच दिस एनिमेशन फॉर अस एंड सी व्हाट इज विजिबल इन इट, देखते हैं। ओके, सो दिस इज अबाउट द स्लाइडिंग फ्रिक्शन, सो इट्स स्लाइडिंग ऑन आइस विद द हेल्प ऑफ दिस स्की, राइट, इज ट्राइंग टू स्की बाय सेटिंग। So I have given you four. I am mentioning three in this particular animation. The first one, it always acts in a direction opposite to that in which the body is moving and is directly proportional to the normal reaction. F is proportional to the N. And it acts opposite to the relative motion. This is what we have learned about this. Normal reaction kahan lag rahi hai? Dekho, perpendicular to the surface lag rahi hai. Or friction kahan pe lag rahi hai? That is going to act tangential to the surface. आपने इसको स्लाइड करने की कोशिश करी टूवर्ड्स द राइट, तो टेंडेंसी ऑफ द मोशन कहां पर है, टूवर्ड्स द राइट, तो फ्रिक्शन कहां पर अपीयर होगी, टूवर्ड्स द लेफ्ट, बिकॉज यू हैड
द टेंडेंसी टू स्लाइड इट टूवर्ड्स अ राइट, सो द फ्रिक्शन इज गोइंग टू एक्ट टूवर्ड्स अ लेफ्ट। इस फ्रिक्शन को क्या बोलेंगे? स्टैटिक। अगर वो मूव करने लगे एक्चुअली में तो फिर हम उसको क्या बोल देंगे? काइनेटिक फ्रिक्शन। सो देयर विल बी द टू टाइप्स ऑफ इट। एक थर्ड टाइप भी होगा जो अभी मैं डिस्कस करने वाला हूं थोड़ी देर में, राइट। अब क्या होगा कि अगर आपने ऑब्जेक्ट को हैवियर कर दिया तो जाहिर से बात है कि नॉर्मल की वैल्यू बढ़ जाएगी, टोटल वेट बढ़ जाएगा, नॉर्मल बढ़ जाएगा, तो इसका मतलब फिर एन बढ़ जाएगा, एन बढ़ जाएगा तो फ्रिक्शन की वैल्यू बढ़ जाएगी। तो फ्रिक्शन दो चीजों पर डिपेंड करिए, म्यू पे एन पे। म्यू किस पर डिपेंड कर रहा है? नेचर ऑफ द सर्फेस पर। सेकेंड लॉ, इट इज इंडिपेंडेंट ऑफ द कॉन्टैक्ट फोर्स, कॉन्टैक्ट एरिया, सॉरी, इट इज इंडिपेंडेंट ऑफ द कॉन्टैक्ट एरिया बिटवीन द सर्फेसेस। सो मिसकंसेप्शन हम ऑलरेडी दूर कर चुके हैं, इट डज नॉट डिपेंड अपॉन द एरिया ऑफ द कॉन्टैक्ट। फिर आप बोलोगे देखो सर ये बड़ी बड़ी भारी भारी गाड़ियां होती है, उसके नीचे देखो तो टायर होते हैं, इतने मोटे मोटे होते हैं, मोटे मोटे टायर लगाते हैं टैंक में सर, इतने हमने ट्रक्स देखे 16-16 टायर वाले, इसका रीजन फ्रिक्शन नहीं है, इसका रीजन फ्रिक्शन नहीं है। फ्रिक्शन जो होती है दैट इज इंडिपेंडेंट ऑफ द एरिया। अब ये कहानी किसकी है? प्रेशर की है। प्रेशर क्या होता है? फोर्स अपॉन एरिया। व्हाट इज द प्रेशर गिवन एज द फॉर्मूला? द प्रेशर इज सपोज टू बी इक्वल टू फोर्स अपॉन एरिया। अब अगर क्या होगा, इतनी भारी भरकम गाड़ी है, इतनी भारी भरकम गाड़ियां होती हैं, और चिन्ने चिन्ने पतले पतले टायर लगा दिए, इतनी भारी गाड़ियां और आपने इतने से टायर लगा दिए, क्या होगा? एरिया इतना कम है, एरिया इतना कम है तो क्या होगा? प्रेशर बहुत बढ़ जाएगा, क्योंकि लोड तो ऑलरेडी ज्यादा है, इसका लोड एमजी जो है वो तो बहुत ज्यादा है, तो जो फोर्स अप्लाई हो रही है एमजी, नीचे अप्लाई हो रही है ना फोर्स, वो तो ऑलरेडी बहुत ज्यादा है और एरिया इतना कम है तो प्रेशर इतना ज्यादा हो जाएगा, गाड़ी धस जाएगी। इस वजह से हम क्या करते हैं, वहां पे कॉन्टैक्ट एरिया बढ़ाते हैं। सो दैट इज नॉट बिकॉज ऑफ द फ्रिक्शन। ये सब कुछ वर्टिकल बिहेवियर पर है और फ्रिक्शन का लगते हैं टेंजेंशियल पे, तो मिसकॉन्सेप्ट आपका दूर होता है। थर्ड लॉ, काइनेटिक फ्रिक्शन इज इंडिपेंडेंट ऑफ द स्लाइडिंग वेलोसिटी। इसको हम कूलम्स लॉ ऑफ फ्रिक्शन भी बोलते हैं। आपको ना जब प्लस टू में जाओगे तो कूलम्स लॉ ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पढ़ोगे, तो बिल्कुल सही बात है ना, बिल्कुल सही बात है। आइडिया तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरैक्शन का ही था, इलेक्ट्रोस्टैटिक एंड मैग्नेटिक इंटरैक्शन का ही था। सो कूलम्स लॉ ऑफ फ्रिक्शन नाम भी लिख देते हैं मैं यहां पे, जो हमने लॉ नंबर 4 लिखा है यहां पे, दैट्स ऑल्सो नोन एज कूलम्स लॉ ऑफ फ्रिक्शन, दैट द रिलेटिव वेलोसिटी मैग्नीट्यूड डज नॉट अफेक्ट द मैग्नीट्यूड ऑफ द फ्रिक्शन। रिलेटिव वेलोसिटी अगर 10 मीटर पर सेकेंड है, 20 मीटर पर सेकेंड है, उससे अमाउंट ऑफ फ्रिक्शन की वैल्यू पे फर्क नहीं पड़ेगा। हाँ, जहां रिलेटिव मोशन का डायरेक्शन है, फ्रिक्शन उसके ऑपोजिट लगेगी, डायरेक्शन पे हमें जरूर मदद मिलेगी, पर म्यू पे या एन पे कोई असर नहीं पड़ेगा। ऑल दीज लॉज आर वैलिड फॉर स्टैंडर्ड इंसिडेंट प्रेशर, स्टैंडर्ड इंसिडेंट प्रेशर के लिए। अब बहुत ज़्यादा अगर आप प्रेशर अप्लाई कर देंगे तो फिर ये लॉज मिसबिहेव करने लगते हैं। सो ये एक तरीके की कंडीशनल अरेंजमेंट है, ध्यान रखिएगा आप इसका। इट्स लाइक अ कंडीशनल अरेंजमेंट दैट इज वैलिड फॉर द स्टैंडर्ड इंसिडेंट प्रेशर। तो जब भी आप टेबल्स देखेंगे, गूगल पर देख सकते हैं आप, म्यू की वैल्यूज के भी टेबल देखेंगे, सो दे विल बी फॉर अ स्टैंडर्ड अप्लाइड प्रेशर, स्टैंडर्ड वेट। जब ट्रक के अंदर अप्लाइड जितना वेट होना चाहिए वो फिक्स होता है। अब गाड़ी में कितने पैसेंजर बिठा के लेके जा सकते हैं फिक्स होता है। अब एक स्कूटर पे कितने पैसेंजर बिठा के लेके जाते हैं फिक्स होता है, वो अलग बात है। आप पूरा परिवार बिठा लीजिए उसके ऊपर, वो अलग बात है ना, वो आपकी मर्जी है। पर नॉर्म्स जो होते हैं सेफ्टी के गाइडलाइंस की वजह से, यू कैन नॉट हैव मोर देन 1 पिलियन राइडर, है ना, सो समथिंग लाइक दैट। आई अंडरस्टूड। अब ज्यादा प्रेशर नहीं लगा सकते, ज्यादा लोड नहीं दे सकते, नहीं तो फिर लॉस मिसबिहेव करेंगे, सेफ्टी इश्यूज आएंगे। सेफ्टी इशूज का मतलब क्या होता है? रोड पे आप गाड़ी चला रहे होते हैं तो आपने देखा होगा कि लिखा होता है द मैक्सिमम स्पीड अलाउड ऑन द रोड इज दिस मच। हालांकि आप मानते नहीं हैं, अपनी गाड़ी इतनी मजेदार होती है, उसकी स्पीड है और मैक्सिमम स्पीड 150-180 किलोमीटर पर आवर है, और वो बोल रहे हैं भैया 60 पे चलाना, आपको 80 पे चलाना है। मन नहीं मानता हमारा, मानना चाहिए, मानना चाहिए। ध्यान लेके जाना चाहूंगा आपका ऑन द स्टैटिक फ्रिक्शन आइडिया, ऑन द स्टैटिक फ्रिक्शन। सो व्हाट इज स्टैटिक फ्रिक्शन, दिखाते हैं व्हाट इज स्टैटिक फ्रिक्शन। बेसिकली स्टैटिक फ्रिक्शन जो होती है, दिस इज एन आइडिया कि फ्रिक्शन है, रिलेटिव मोशन है पर दिख नहीं रहा, अभी तक हुआ नहीं, मतलब एक्चुअल रिलेटिव मोशन हुआ नहीं। जैसे भारी भरकम सोफा है, किसी बंदे ने बोला मतलब हो रही है, बार बार लाइटनिंग हो रही है, लाइटनिंग इज देयर, सो इसको बोला कि इसको धक्का मारो, उसने धक्का मारने की कोशिश करी, मारा धक्का, उसने हिला नहीं,
मूवमेंट ही नहीं हुई। वो देखो धक्का लगा रहा है, फ्रेल सा बंदा है, इतना भारी सोफे पे धक्का लगा रहा है, कुछ हो तो रहा नहीं है, पर टेंडेंसी है, टेंडेंसी है, फोर्स लगाई गई है, फिर क्यों नहीं हिला? क्योंकि उतनी ही फ्रिक्शन फोर्स लग गई तो वो नहीं हिला। समझ आई? इसका मतलब फ्रिक्शन फोर्स है जिसने उस स्लिपिंग को रोका, जिसने उस स्लाइडिंग को रोका। उस फ्रिक्शन को क्या बोलते हैं? स्टैटिक फ्रिक्शन। टेंडेंसी ऑफ द मोशन को रोकती है, सेल्फ एडजस्टिंग होती है। जितनी आप फोर्स लगाएंगे उतनी वो लग जाएगी, जितनी आप लगाएंगे उतनी लग जाएगी, और रोकेगी, भरपूर कोशिश करेगी कि हिले ना ऑब्जेक्ट। अब भाई अगर वो हिल गया, अगर वो हिल गया तो काइनेटिक हो जाएगी। समझ आ रही है? मतलब अभी तक बॉन्ड टूटे नहीं है, बॉन्ड है। अगर बॉन्ड टूट जाएंगे तभी तो ऊपर वाला नीचे वाले के रिलेटिव मूव करेगा। इसका मतलब अभी तक बॉन्ड टूटा नहीं है। चलो अब आते हैं थोड़ी मैथमेटिकल एनालिसिस पर। अब आपको मैं तीन तरीके के फ्रिक्शन से इंट्रोड्यूस कर रहा हूं। जो भी स्लाइडिंग फ्रिक्शन होता है, स्लाइडिंग फ्रिक्शन को अगर हम स्टडी आउट करें, सो दे आर कैटेगराइज इंटू थ्री पार्ट्स। वॉट थ्री पार्ट्स? द फर्स्ट वन इज डिफाइंड एज द स्टैटिक फ्रिक्शन, जिसका मैंने अभी आपको पूरा दृश्यम दिया है। द सेकेंड, सर लिख कहाँ रहे हो? यहां लिख रहा हूं, काइनेटिक फ्रिक्शन। उसके बारे में भी आपको समझाया, जब एक्चुअल रिलेटिव मोशन होता है और स्लिपिंग को अपोज करना होता है तो ये वाली फ्रिक्शन आ जाती है। एक इनर्शिया ऑफ रेस्ट पे प्ले करती है, एक इनर्शिया ऑफ द मोशन पे। स्टैटिक फ्रिक्शन प्लेज ऑन इनर्शिया ऑफ रेस्ट। चीजें हिलती नहीं है, लेकिन चीजों को स्टेशनरी रखने के लिए इस फ्रिक्शन की जरूरत होती है, रिलेटिव मोशन का अवॉइड करने के लिए कि हो ही ना, जनरेट ही ना हो, इस फ्रिक्शन की लोड होती है। सो इट ऑपरेट्स ऑन द आइडिया ऑफ द इनर्शिया ऑफ रेस्ट। और काइनेटिक फ्रिक्शन जो होती है इज बेसिकली एन आइडिया कि रिलेटिव मोशन को डिस्ट्रॉय करना, प्री एग्जिस्टिंग रिलेटिव मोशन को डिस्ट्रॉय करना, स्लिपिंग को रोकना। सो दैट्स ऑपोजिट टू द स्लिपिंग, ऑपोजिट टू रिलेटिव मोशन। तो वो इनर्शिया ऑफ द मोशन के बिहेवियर पे काम करती है। इस वजह से इसको कई बार हम डायनेमिक फ्रिक्शन भी बोलते हैं। सो ऑलरेडी डायनेमिक्स आर देयर, मतलब ऑलरेडी मोशन हो रहा है, सो इसलिए इसको डायनेमिक फ्रिक्शन भी बोला जाता है कई बार। तो और कौन सी फ्रिक्शन है? एंड दैट्स व्हिच बेसिकली बाइफर्केट्स द टू। इनके बीच में एक फाइन लाइन क्रिएट करती है। ऐसे फ्रिक्शन को हम बोलते हैं लिमिटिंग फ्रिक्शन। लिमिट, लिमिट आ गई जी मेरी, मेरी पढ़ाने की अभी लिमिट नहीं आई है, लिमिट आ गई फ्रिक्शन की, लिमिट आ गई, हद आ गई भाई। अब नहीं होल्ड कर पा रही वो किसको, अब मूवमेंट को रोक नहीं पा रही है, बिल्कुल रोक नहीं पा रही है। आपके पास धागा है, खींचो उसको, खींचो अंदर वो है, रोकेंगे, फिर आप और जोर से खींचोगे तोड़ दोगे। हल्क हो गए आप तो तोड़ ही दोगे उसको, ब्रेक कर ही दोगे, चकनाचूर हो जाएगा। नहीं, चकनाचूर का ग्लास होता है वो, बिल्कुल टूट जाएगा, एक एक धागा, एक एक फैब्रिक उसका अलग हो जाएगा, टूट जाएगा। क्यों? क्योंकि भैया आपने ज्यादा फोर्स लगाई तो बस वो खत्म हो गया, लिमिट आ गई उसकी, टेंसाइल लिमिट आ गई, अब नहीं रुकेगा। भारी भरकम चीज दीवार से डांग दो, ऊपर छत से डांग दो, हुक से क्या होगा, ज्यादा भारी खुद टंग जाओगे तो गिर जाएगा नीचे। कितनी बार देखा होगा आपने कॉमेडी में, वो बंदे वो फंदा लगा लिया, वो वजन इतना था धाड़ नीचे, क्यों? लोड ज्यादा हो गया, लिमिट आ गई। बॉन्ड्स है, फोर्स अप्लाई कर रहे थे, बॉन्ड्स वीक होते हैं, शुरू होते हैं, ज्यादा फोर्स अप्लाई करोगे बॉन्ड्स और वीक होते हैं, और ज्यादा फोर्स अप्लाई करोगे और बॉन्ड्स टूटने की कगार पे होते हैं, टूटने की कगार पे होते हैं। फिर आप इतनी फोर्स अप्लाई कर देंगे कि बॉन्ड्स टूट जाएंगे, और जैसे बॉन्ड टूट गए तो फिर वो ब्लॉक मूव करने लगेगा दूसरे के रिलेटिव। विजुअलाइज करा देता हूं, यहां पे ये थे गोले, ऊपर देखे थे हमने इस कलर के गोले ऐसे, और फिर नीचे वाले सरफेस के इस कलर के गोले ऐसे, डिफॉर्मिटीज है ना, ये बॉन्डिंग्स हो गई, नीचे वाले सरफेस है, ये बॉन्डिंग्स हो गई, यहां यहां पे बॉन्डिंग्स है कि नहीं? बॉन्डिंग्स है यहां पे, ट्रू कॉन्टैक्ट एरिया तो कम ही है। अब आप यहां पे फोर्स लगा रहे हैं और फोर्स की वैल्यू को धीरे धीरे बढ़ा रहे हैं, तो स्ट्रेस आ रहा है इनके ऊपर, जोर आ रहा है इनके ऊपर जहां पे बॉन्डिंग्स है, इस जगह पे जोर आ रहा है, यहां पे कोशिश कर रहे हैं वो अपोज करने की, पीछे फोर्स लगा रहे हैं यहां से कॉन्टैक्ट सर्फेस से,
उस फोर्स को फ्रिक्शन बोल रहे हो, और फोर्स बढ़ाए जा रहे हो। अब कब तक झेलेंगे भाई वो, कब तक झेलेंगे? कभी ना कभी बॉन्ड टूट जाएंगे, एंड देन व्हाट विल हैपन? एंड देन द अपर ब्लॉक इज गोइंग टू स्लाइड रिलेटिव टू द लोअर ब्लॉक, कर जाएगा स्लाइड वो उसको, उसके ऊपर से बॉन्ड ही रप्चर हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? बॉन्ड रप्चर हो गए यहां पर, फिर भी कॉन्टैक्ट्स होंगे, ऐसा थोड़ी कि कॉन्टैक्ट्स नहीं होगा, कॉन्टैक्ट्स होंगे, पर अब उसके ऊपर स्लाइड ही कर रहे होंगे वो, तो हल्की फुल्की फ्रिक्शन आ रही होगी, और वो फ्रिक्शन अब क्या हो जाएगी? काइनेटिक। अभी तक ये रिलेटिवली स्लाइड नहीं कर रहे थे, देयर वाज नो रिलेटिव मोशन, अभी तक रिलेटिव मोशन नहीं हुआ था, फोर्स बढ़ाए जा रहे थे, तब तक ये फ्रिक्शन क्या होगी? स्टैटिक। फिर क्या हुआ? फिर ये फ्रिक्शन होगी काइनेटिक। क्यों? अब ये रिलेटिवली स्लाइड कर गया, सो देयर इज अ रिलेटिव मोशन, सो द नेचर ऑफ द फ्रिक्शन चेंजेस। और लिमिटिंग का मतलब क्या है? जब स्टैटिक से काइनेटिक की स्टेज आई, अरे बात समझ में, जब आप फोर्स बढ़ाए जा रहे थे तो स्टैटिक फ्रिक्शन भी बढ़ेगी, जोर बढ़ेगा, दुश्मन को देख के अपनी ताकत बढ़ाना, ये बिहेवियर होता है स्टैटिक फ्रिक्शन का, काइनेटिक का नहीं, स्टैटिक का। स्टैटिक फ्रिक्शन इज स्ट्रॉन्गर, स्ट्रॉन्गर, किसी चीज को रोकना, मोशन होने नहीं देना, बहुत बहुत दम वाली बात है, बॉन्डिंग वाली बात है, बॉन्डिंग स्ट्रांग है, रोक रहे, बॉन्डिंग वीक है, नहीं रोक पाएगा, स्लाइड कर जाएगा। स्लाइड करना क्या? हवा के रुख में तो कोई भी बह जाता है, और उसके विरुद्ध खड़े होना, उसी में तो बात है। वी सेड द म्यू के इज लेस देन म्यू एस, वाई सो? इफ द क्वेश्चन आस्क मी वाई सो, द रीजन इज बिकॉज इट इज ऑलवेज ईजियर टू मेंटेन द मोशन देन टू जनरेट द मोशन। आपकी गाड़ी में सबसे स्ट्रॉन्गर गियर कौन सा होता है? फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ गियर की अगर आपका व्हीकल है, एसयूवी है, तो उसमें सबसे स्ट्रॉन्गर गियर कौन सा होगा? फर्स्ट गियर। पहाड़ों पे गाड़ी चलाओगे, लेह लद्दाख के टेरेन पे गाड़ियां चलाओगे, तो कौन से गियर में? छठे गियर में? ओ ना ना ना, फर्स्ट गियर में, स्ट्रॉन्गेस्ट गियर। रीजन, पुल करना है, कहां से? सोए हुए को जगाना है, मूव कराना है, इनर्शिया ऑफ रेस्ट से इनर्शिया ऑफ मोशन में लेके जाना है, सो यू रिक्वायर अ मोर स्ट्रॉन्ग फोर्स। और बाद में मस्ती से चले रहे, क्रूज कर रहे, तब उतनी फोर्स नहीं चाहिए, क्योंकि तब इनर्शिया ऑफ मोशन मेंटेन्ड है, और मेंटेन करने के लिए थोड़ी ना फोर्स ज्यादा चाहिए। सो द आंसर फॉर दिस इज दैट व्हाई दिस इज सो, सो व्हाट इज द रीजनिंग फॉर दैट, व्हाट इज द आंसर फॉर दैट? द रीजन फॉर दैट इज सिंस इट इज easier to maintain the motion in comparison to generate or initiate the motion, motion को generate करना, सोए हुए को जगा के move कराना, that is to change the state of inertia of rest to motion. सोए हुए हो आप, गाड़ी तो छोड़ो, आप ही सोए हुए सुबह सुबह ठंड के मौसम में, मजे से कोई आके आपको हिलाए, इनर्शिया आएगा आपका, ज़्यादा फोर्स सही होगी आपको जगाने के लिए, इनर्शिया ऑफ रेस्ट से मोशन में लेकर जाना आपको, फिर पढ़ाने पढ़ने को बोल दो, उस समय सारा इनर्शिया सामने आ जाएगा, सारी फ्रिक्शन सामने आ जाएगी, राइट? सो तीसरी फ्रिक्शन को विजुअलाइज नहीं हो पा रहा है अभी तक, कि तीसरी फ्रिक्शन जो है ना अपनी लिमिटिंग वाली, वो अभी तक विजुअलाइज नहीं हो पा रही है। हमने कहा चलो यार उसको विजुअलाइज करते हैं, उसके लिए ना वैल्यूज लेते हैं, लेट्स पिक अप द वैल्यूज, और एक फोर्स लेते हैं विच इज अ टाइम बाउंडेड फोर्स। कैसी? एफ इक्वल टू टी ले लेते हैं, एफ इक्वल टू टी, टी क्या है? टाइम, टाइम जीरो फोर्स जीरो, टाइम वन फोर्स वन, टाइम टू फोर्स टू, टाइम फोर, टाइम फाइव फोर्स फाइव, टाइम ट्वेंटी फोर्स ट्वेंटी, एफ इज टी, एफ इज टाइम, टाइम इज फोर्स, राइट नाउ, अभी, हमेशा के लिए नहीं, अभी के लिए। एंड मोशन इफ एट ऑल इट हैपेंस इज सपोज टू बी टूवर्ड्स अ राइट, सो दिस इज अ डायरेक्शन ऑफ द टेंडेंसी ऑफ मोशन, और मोशन या तो होगा मोशन या तो बस उम्मीद रह जाएगी कि ये मोशन था, कहानियां सुनाएंगे मोशन होना था यार लेकिन हुआ नहीं। अच्छा, सो इन एनी केस द टेंडेंसी ऑफ द मोशन, विच काइंड ऑफ द मोशन? रिलेटिव मोशन, नीचे वाला सरफेस कहीं नहीं जा रहा, दिस इज फिक्स, ये फिक्स सरफेस है, ये कहीं नहीं जा रहा, ऊपर वाला उसके रिलेटिव मूव कर रहा है,
तो कहां है? फॉरवर्ड है, फ्रिक्शन डेफिनेटली पीछे लगेगी, इज गोइंग टू एक्ट बैकवर्ड. अब नेचर ऑफ फ्रिक्शन क्या है उस पर चर्चा करनी है. वी नीड टू थिंक अबाउट दिस. क्वेश्चन है, हमें डेटा दिया है, द मास ऑफ दिस इज सपोज टू बी 1 kg, द स्टैटिक फ्रिक्शन इज गिवन एज 0.5 एंड द काइनेटिक इज गिवन टू अस एज 0.4. अब हमने क्या करना है, सबसे पहले लॉ ऑफ फ्रिक्शन लगाना है. सो आई हैव द लॉ ऑफ द फ्रिक्शन विच सेज द फोर्स ऑफ द स्टैटिक फ्रिक्शन इज सपोज टू बी म्यू इन टू एन. वॉट इज इट? म्यू इन टू एन, विच म्यू? ओ म्यू एस. एंड द फोर्स ऑफ द काइनेटिक फ्रिक्शन इज इक्वल टू म्यू के इन टू एन. ठीक, ध्यान से सुनेंगे सारी बात. अब एन की वैल्यू ये रही एन. इस क्वेश्चन में कितना है एम जी? इस क्वेश्चन में, क्वेश्चन टू क्वेश्चन पे वैल्यू बदलेगी फ्यूचर में. अभी एन कितना है एम जी? सो एन इज एम जी. मास कितना है? 1. जी 10 ले रहा हूं मैं, अलाउ मी प्लीज, दैट इज 10 न्यूटन. करेक्ट. सो वॉट इज द फोर्स ऑफ द स्टैटिक फ्रिक्शन? म्यू एस कितना है? 0.5 इन टू एन. एन कितना है? 10. सो कितना आ गया? 5 न्यूटन. 5 न्यूटन इन दोनों सर्फेसिस के बीच में जो बॉन्डिंग है उसकी ताकत है एक्सटर्नल फोर्स को झेलने की. कितनी ताकत है? 5 न्यूटन. 5 न्यूटन तक उनके जो बॉन्ड है वो सही सलामत रह सकते हैं. 5 न्यूटन तक, बस 5 न्यूटन तक, उससे ज्यादा नहीं. 5.1 तक नहीं, 4.9 तक. हां, 5 न्यूटन तक. काइनेटिक फ्रिक्शन कितनी है? दैट इज म्यू के इनटू एन. म्यू के कितना? 0.4. एन कितना है? 10. सो काइनेटिक फ्रिक्शन फोर्स कितनी है? 4 न्यूटन. ये इसमें मैं वो सारी बातें इतने दम से नहीं कर रहा, लगती है स्लिपिंग अ पोज करती है. आई एम ऑब्सेस्ड, आई एम एक्चुअली फैसिनेटेड बाय द स्टैटिक फ्रिक्शन एंड मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन इज विल बी फैसिनेटेड बाय द स्टैटिक फ्रिक्शन बिहेवियर. देयर इज समथिंग डीपर विच इज गोइंग टू कम अक्रॉस योर वे. देयर इज समथिंग डीपर. फॉर दैट वी नीड टू विजुअलाइज एंड क्रिएट अ टेबल. एक टेबल क्रिएट कर रहे हैं छोटी सी, उसमें सबसे पहले हम अप्लाइड फोर्स लिख रहे हैं, नेक्स्ट कॉलम में फ्रिक्शन लिख रहे हैं, ठीक, नेक्स्ट कॉलम में एक्सेलरेशन लिख रहे हैं, नेक्स्ट कॉलम में नेचर ऑफ फ्रिक्शन लिख रहे हैं, नेक्स्ट कॉलम में वी आर राइटिंग स्टेटस ऑफ मोशन, स्टेटस ऑफ रिलेटिव रेस्ट और मोशन. ये लिख रहे हैं कि जो ब्लॉक है उसका स्टेटस क्या, भाई मूव कर रहा है नहीं कर रहा, क्या हो रहा है उसके साथ. चलो शुरू करते हैं. T=1, पहले T=0 तो लो, फिर T=1 लोगे ना. T=0, फोर्स कितनी? 0. एक मजेदार सवाल दिमाग में आया, देखो सवालों से सवाल निकलते हैं. ये दो ब्लॉक्स है, रख दिया आपने, ये स्मूथ सरफेस है, ये रफ सरफेस है. किसमें फ्रिक्शन ज्यादा है, पहले वाले केस में दूसरे वाले केस में? थिंक, किसमें फ्रिक्शन ज्यादा है, पहले वाले में दूसरे वाले में? ट्रिक हो गए, हो गए ना. आपने आंसर क्या दिया? रफ दिया ना, नेचुरल कन्विंसिंग आंसर होगा आपका. आंसर 0, आंसर है 0. क्यों? अरे भाई, ना मोशन है ना टेंडेंसी ऑफ मोशन है, फ्रिक्शन दोनों में 0 है. फ्रिक्शन दोनों में 0 है. रीजन, ना ही मोशन है ना ही टेंडेंसी ऑफ मोशन है. जब तक फोर्स नहीं लगाओगे टेंडेंसी ऑफ मोशन कहां से आएगी, तो फिर फ्रिक्शन कहां से आएगी? स्मूथनेस रफनेस तो बाद में देखेंगे, जब मोशन की टेंडेंसी आएगी तब. तो अभी फिलहाल फ्रिक्शन नहीं है. दैट्स व्हाट दिस क्वेश्चन इज. T=0 पे एक्सटर्नल फोर्स 0 है, क्योंकि यहां पर आज की डेट में फोर्स हमारी टाइम है, F=T. सो फोर्स 0, तो भाई फ्रिक्शन भी 0. जब टेंडेंसी या मोशन ही नहीं है तो फ्रिक्शन का है कि एक्सेलरेशन का है कि? फ्रिक्शन है ही नहीं, स्टेटस रेस्ट पर है. इट्स इन अ स्टेट ऑफ रिलेटिव रेस्ट. गुड. T=1, द अप्लाइड फोर्स बिकम्स 1 न्यूटन. व्हाट अबाउट अ फ्रिक्शन फोर्स? कौन से फ्रिक्शन? 1 न्यूटन फोर्स लगी, 1 न्यूटन. क्या ये ब्लॉक हिलेगा? क्या ये ब्लॉक हिलेगा? ट्रिक क्वेश्चन नहीं है, बहुत आसान क्वेश्चन है. स्टैटिक फ्रिक्शन कितनी है? 5 न्यूटन. 5 न्यूटन तक बॉन्ड मोशन को रोक सकते हैं. अभी तो फिलहाल 1 न्यूटन है, अभी तो 1 न्यूटन है. इसका मतलब ब्लॉक डेफिनेटली मूव नहीं करेगा, इट इज इन अ स्टेट ऑफ रेस्ट.
एक्सेलरेशन शून्य रहेगी। क्यों? मूव नहीं कर रहा, इसलिए। इसका मतलब नेट फोर्स जीरो होगी। ऐसा मत कर देना, ऐसा ब्लंडर मत कर देना कि आप बोलो सर देखो इस पे आगे वन लगाई मैंने, पीछे पांच लगा दी। अरे भाई अगर आप इस पे आगे वन लगाओगे पीछे पांच लगा दो तो पीछे नहीं जाने लगेगा, ऐसा थोड़ी होगा। फ्रिक्शन इज अ सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स। कौन सी वाली? स्टैटिक। लिखें, स्टैटिक फ्रिक्शन इज अ सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स, इज अ सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स। क्यों? दुश्मन को देख के अपना रंग रूप आकार बदलती है। इट्स अ सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स, लिखा है यहां पे देखो, इट्स अ सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स। दुश्मन को देख के, एक्सटर्नल बिहेवियर को देख के इट एडजस्ट इट्स वैल्यू एंड डायरेक्शन। पहले डायरेक्शन एडजस्ट करा, फोर्स आपने टूवर्स अ राइट लगाई, फ्रिक्शन डेवलप हुई टूवर्स अ लेफ्ट, फिर देखा कि भाई कितनी लगा रहा है, कितना जोर है दुश्मन में, हम भी उतनी लगाएंगे। उसने लगाई वन, हमने लगाई वन, हमने मतलब स्टैटिक फ्रिक्शन ने बिल्कुल वन, तो क्या हुआ? नेट फोर्स जीरो और एक्सेलरेशन जीरो। जितनी जरूरत है उतनी लगाओ ना, जितना एग्जाम ने क्वेश्चन पूछेगा उतना आंसर दोगे कि सारा बक दोगे। सो इट्स क्वाइटली अंडरस्टूड ना, दिस इज इंटरनल बिहेवियर, दिस इज इंटरनल बिहेवियर। ठीक है, बाहर काइनेटिक फ्रिक्शन बेसिकली एक्सटर्नल बिहेवियर पे भी आती है कि वो स्लिपिंग हो रही थी सरफेस पे, ये इंटरनल है, माइक्रोस्कोपिक एटॉमिक बिहेवियर है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कॉन्टैक्ट से आता है, नेचर ऑफ सरफेस की वजह से आता है, किस तरीके के बॉन्डिंग्स है ऑब्जेक्ट्स के बीच में, सर्फेसिस के बीच में, सर्फेस के एटम्स मॉलिक्यूल्स के बीच में किस तरीके की है। और भी मजेदार बातें होती है अंदर, पता क्या होता है अंदर, जो सर्फेस में कॉन्टैक्ट होते हैं, जब वो अंदर जोर लग रहा होता है, फोर्स लग रही होती है, रिलेटिव मोशन हो रहा होता है, तो क्या होता है, स्पार्किंग्स वगैरह क्यों आती हैं, क्यों आती हैं, सोचा आपने? एटॉमिक डीएक्साइटेशंस होती हैं, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वहां पे, वो क्या होते हैं, एक्साइट हो जाते हैं, फिर डीएक्साइट होते हैं, पहले एक्साइट हो जाते हैं अपने एनर्जी लेवल्स में, फिर डीएक्साइट होते हैं, एनर्जी रिलीज करते हैं, वो एनर्जी तो रिलीज होती है, दैट्स विजिबल इन द फॉर्म ऑफ द स्पार्क्स। बहुत डीप है, बहुत डीप है, एटॉमिक लेवल पर बहुत डीप होता है, हमने तो ऊपर ऊपर से पढ़ा भी, बहुत डीप होता है, एटॉमिक फिजिक्स से पढ़ लेंगे। फिलहाल फ्रिक्शन की वैल्यू कितनी होगी? वन न्यूटन, दुश्मन को देख के बराबर वन न्यूटन बराबर। नेचर ऑफ फ्रिक्शन स्टैटिक है जी, लॉक मूव नहीं करा, चलो टाइम बढ़ा, आगे बढ़ना ही था। फोर्स ऑफ फ्रिक्शन बढ़ गई, कितनी होगी? दो न्यूटन। क्या ब्लॉक हिलेगा? बिल्कुल नहीं हिलेगा सर, क्योंकि ताकत पांच न्यूटन है, सलामत है, लेकिन लेकिन अपनी ताकत अंदरूनी बढ़ा के दो करनी पड़ेगी, दुश्मन को देख के अपना आकार बदलना पड़ेगा। तो हम फ्रिक्शन फोर्स कितनी होगी अपने आप, सेल्फ एडजस्टिंग कितनी हो जाएगी? टू न्यूटन हो जाएगी, ताकि ब्लॉक अभी भी मूव ना करे, क्योंकि ब्लॉक के मॉलिक्यूल्स में, सरफेस मॉलिक्यूल में क्षमता थी कि दूसरे के साथ वो एडियर हो गए। क्या हो गए? एडियर हो गए। फोर्स ऑफ एडिशन बोलते हैं इसको। फोर्स ऑफ एडिशन क्या होती है? लेट मी टेल यू व्हाट इज द फोर्स ऑफ एडिशन। बातों से बातें निकलती हैं। फोर्सेस ऑफ एडिशन होती है, दैट इज अ फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इंटरमोलिकुलर, फोर्स ऑफ इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शन बिटवीन डिससिमिलर मॉलिक्यूल्स, डिससिमिलर। एंड देयर इज अनदर फोर्स विच इज नोन एज अ फोर्स ऑफ कोहेजन। And what is a force of cohesion? That is a force of same intermolecular attraction. दोनों attraction है, कोई repulsive force नहीं है, दोनों attractive है, between similar molecules, similar molecules के बीच में, that's a force of cohesion. Both are known as van der Waals forces. दोनों van der Waals forces होती है, weak force होती है दोनों। पर ज्यादा अगर molecules होंगे, molecular density ज्यादा होगी, तो फिर ये strong बिहेव करते हैं, कलेक्टिवली ज्यादा स्ट्रॉन्ग बिहेव करते हैं। एडिशन आपने सुनने में आता होगा, एडेसिव्स, हमने दो पन्ने चिपकाने, एक सरफेस चिपकाने, फेविक्विक फेविकॉल, ये क्या होते हैं? एडेसिव्स। सो यहां से आते हैं एडिशन, दो सरफेसेस को आपस में बाइंड करती हैं ये फोर्सेस, इंटरमोलिकुलर अट्रैक्टिव फोर्सेज बिटवीन डिससिमिलर मॉलिक्यूल। पानी का मॉलिक्यूल पानी से बनता है, ग्लास में बहुत सारे पानी के मॉलिक्यूल है, सारे आपस में कनेक्टेड है, क्यों? फोर्स ऑफ कोहेजन, आपस में सिमिलर मॉलिक्यूल, भाई भाई। वुड और वुड का सरफेस है, तो क्या होंगी फोर्सेस ऑफ कोहेजन, इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शन आपस में। और वुड और प्लास्टिक का सरफेस है, तो फिर क्या होंगी? एडिशन।
दोनों अट्रैक्टिव फोर्सेस, करेक्ट। सो क्या हो रहा है, बाहर वाला जो आ रहा है वो डोमिनेटिंग फोर्स लगा रहा है, वो अटैक कर रहा है आपके एडिशन को, अटैक कर रहा है आपके एडिशन को या कोहेजन को, दोनों ही अगर सिमिलर सरफेस है या डिसिमिलर है अकॉर्डिंगली, तो अंदर से मॉलिक्यूलर की टक्कर पड़ेगी। उन्होंने 2 न्यूटन लगाए, जोड़ लगाया कि हमारे पास है 5 न्यूटन है, अभी तो 2 लगा रहे हैं। नतीजा, ब्लॉक मूव नहीं करा, रेस्ट पे रहा, एक्सेलरेशन शून्य रही, नेचर ऑफ फ्रिक्शन स्टैटिक ही रही। नतीजा हम तो जिद पड़ गए, हमने कहा यार समय बढ़ाओ, अपने आप पड़ेगा, फोर्स पड़ेगी, कितनी होगी, 4 न्यूटन होगी, राइट नाउ टाइम इज फोर्स। तो भी ताकत है रोकने की हमें, है सरफेस में है, 5 न्यूटन तक रोक सकते हैं, रोक लिया फिर से, जितनी फोर्स लगाई थी कितनी लगाई अपने, 4, नीचे अपने अंदर फ्रिक्शन भी उतनी आ गई, 4, और रोक लिया जी दुश्मन को, रोक लिया। ब्लॉक क्या रह गया, रेस्ट पे रह गया, नेचर ऑफ फ्रिक्शन स्टैटिक ही रह गई, ब्लॉक मूव ही नहीं करा, एक्सेलरेशन शून्य ही रह गई, क्योंकि नेट फोर्स 0 हो गई। बड़ा मजेदार मौसम हो रहा है बाहर, पर मैं पढ़ा रहा हूँ। देखो फिर हमने क्या करा, टाइम आगे बढ़ाया, टी इक्वल टू 5 हो गया, फिर क्या हुआ, फोर्स की वैल्यू 5 न्यूटन होगी, कितनी, 5 न्यूटन होगी। क्षमता है रोकने की सर, है 5 न्यूटन, पूरा दमखम लग जाएगा फ्रिक्शन का रोकने में, इससे ऊपर उसकी ताकत नहीं है, पूरा जोर लगा दिया अंदर से, पूरा जोर रोक लिया। पिक्चर में दिखा रहे दरवाजा तोड़ने के लिए दुश्मन आ रहे हैं अंदर, वो तो दरवाजे के ऊपर पता नहीं क्या क्या लगा दिया हमने, सोफे लगा दिए, ये लगा दिया, वो लगा दिया दरवाजे पे, दरवाजा ना तोड़ के कोई घुस जाए, पर फिर कोई तोड़ के घुस गया, क्यों, आपकी लिमिट आ गई है, अब वो रोक नहीं पाएगा, दरवाजा सोफा टेबल चेयर कोई नहीं रोक पाएगा, लिमिट आ गई है 5 न्यूटन लिमिट है जी फ्रिक्शन की, रोकने की क्षमता इज द मैक्सिमम व्हाट वी कैन अपोज, 5 न्यूटन। ब्लॉक हिलेगा नहीं जी, नहीं बिल्कुल नहीं हिला, बराबरी का मामला हो गया, 5 न्यूटन, कितनी फोर्स लगाई, 5, अलग से क्यों बना रहे हो सर, स्पेशल है, पीछे फ्रिक्शन आ गई, कितनी आ गई, 5 न्यूटन आ गई सर, बिल्कुल 5, बराबरी का मामला हो गया पूरा, पहले भी था, नेट फोर्स 0 है सर, नेट फोर्स अभी भी 0 है, ब्लॉक क्या है, इन अ स्टेट ऑफ रेस्ट, ना ना ना, ब्लॉक क्या है, स्टैटिक, ना ना ना, अरे क्यों नहीं, द नेचर ऑफ फ्रिक्शन, अब बोलेंगे लिमिटिंग फ्रिक्शन, क्या बोलेंगे, तीसरी किस्म की फ्रिक्शन हमारे जीवन में प्रवेश कर गई है, दैट इज लिमिटिंग फ्रिक्शन, लिमिटिंग इस स्टेज पे मोशन बस होने वाला है, 5.1 न्यूटन लगाओ, हिल जाएगा ब्लॉक, हिल जाएगा, बॉन्ड खत्म हो जाएंगे, टूट जाएंगे, हिल जाएगा, ऑपरेशन विल कम टू अ हॉल्ट, हिल जाएगा, रिलेटिव मोशन जनरेट हो जाएगा, थक जाएंगे नहीं होता, बड़ी मेहनत करी फिर एकदम से हार मान गया, और क्या हुआ यार, इतनी मेहनत का क्या फायदा हुआ यार, फिर लग गए दोबारा से मेहनत पे, लेकिन नेचर बदल गया। इस समय क्या हो रहा है, ट्रांजिशन हो रही है। अगर मैं टी इक्वल टू 6 ले लूं तो 6 न्यूटन फोर्स लगी तो भाई फ्रिक्शन के रोकने की क्षमता नहीं थी स्टैटिक की, तो ब्लॉक डेफिनेटली मोशन में आ जाएगा। अभी क्या था, अभी कगार पे था, हिंदी तो लिखने नहीं वाले हम, तो फिर क्या लिखेंगे, द वर्ड इम्पेंडिंग मोशन। हम बोलते हैं ना हमारा वर्क पेंडिंग है, काम हुआ ही नहीं सर, होमवर्क सबमिट ही नहीं हुआ सर, पेंडिंग है तो इम्पेंडिंग मोशन, व्हाट इज इट, इट्स एन इम्पेंडिंग मोशन, डू अंडरस्टैंड इट, व्हाट इज इट, इम्पेंडिंग, व्हाट इज इम्पेंडिंग मोशन, मींस इट्स अ ट्रांजिशन, मोशन होने वाला है, 5.1 न्यूटन फोर्स लगाओगे मोशन जनरेट हो जाएगा, सो इट्स जस्ट अ ट्रांजिशनल बिहेवियर From rest to motion, from the inertia of the rest to inertia of the motion, तो उस कगार वाली लैंग्वेज को क्या बोलते हैं, impending, और अगर ऑब्जेक्ट पार्टिकल impending state पे होता है तो the nature of the friction is limiting, and then after that चीजें हल्की हो जाती है। अब आपने क्या करी, फोर्स की वैल्यू को 6 न्यूटन लगा दी, अप्लाइड फोर्स कितनी है, 6 न्यूटन आ गई, फिर क्या होगा, और पीछे जो फ्रिक्शन है अब बदल गई, नेचर बदल गया, अब तो रिलेटिव मोशन क्रिएट हो गया है, नाउ देयर इज सपोज टू बी द रिलेटिव मोशन, पहले तो नहीं था, अब तो रिलेटिव मोशन हो गया, तो फ्रिक्शन का नेचर बदल के काइनेटिक हो जाएगा,
क्या हो जाएगा, काइनेटिक हो जाएगा क्योंकि नेचर बदल गया। अच्छा तो फिर इस वाले केस में जो बनाया था इसमें क्या लग रही है, इसमें लग रही है लिमिटिंग फ्रिक्शन 5। लिमिटिंग पहले स्टैटिक लग रही थी, जब आपने 5 न्यूटन फोर्स लगाई तो कितनी लगी, लिमिटिंग, लिमिटिंग फ्रिक्शन। सो माय डियर, लिसन केयरफुली, लिसन केयरफुली, ये जो बेसिकली स्टैटिक फ्रिक्शन हमने लिखी है, दिस इज बेसिकली लिमिटिंग वैल्यू, दिस इज लिमिटिंग वैल्यू ऑफ द स्टैटिक फ्रिक्शन विच इज नोन एज लिमिटिंग फ्रिक्शन, है ना, बढ़िया लैंग्वेज। सो व्हाट इज लिमिटिंग फ्रिक्शन, लिमिटिंग फ्रिक्शन इज सपोज टू बी द लिमिटिंग और मैक्सिमम वैल्यू ऑफ द स्टैटिक फ्रिक्शन टिल विच द ऑब्जेक्ट इज नॉट एग्जैक्टली इन टू रिलेटिव मोशन, अभी तक रिलेटिव मोशन जनरेट नहीं हुआ, हद है उसकी, कगार है उसकी, दैट्स द मैक्सिमम वैल्यू फॉर द लिमिटिंग फ्रिक्शन। सो इट विल बी बेटर इफ यू राइट एफ एल एज इक्वल टू म्यू एल इन टू एन, और वो वैल्यू आपकी 5 न्यूटन है। सो यूजली म्यू एस और म्यू एल को सेम यूज करा जाता है, इससे इससे मैं आपको समझाता हूं वो बात। क्वेश्चन खत्म कर लेते, 6 न्यूटन आपने फोर्स लगाई, फ्रिक्शन कितनी है, काइनेटिक, क्योंकि ऑब्जेक्ट मूव कर गया। काइनेटिक फ्रिक्शन की वैल्यू अलग से निकली हुई है, 4 न्यूटन है, वो याद होगा आपको, म्यू के इज लेस देन म्यू एस, समझ आ रही है कि नहीं। तो काइनेटिक फ्रिक्शन कितनी है, 4 न्यूटन है, तो 4 न्यूटन है, अब क्या होगा, नेट एफ के 4 हो गई, देखो तो नेट फोर्स आ जाएगी, दैट इज एफ माइनस एफ के इक्वल टू एम इन टू ए। एफ कितना है, एफ की वैल्यू है सर 6, 6 माइनस 4, फ्रिक्शन काइनेटिक कितनी है, 4, स्टैटिक नहीं लग रही है, काइनेटिक लग रही है, काइनेटिक। तो 6 माइनस 4 इक्वल टू मास कितना था, 1 इंटू ए, ए की वैल्यू कितनी आ गई, 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, सो द एक्सेलरेशन बिकम 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन कितनी है, 4 न्यूटन। अब आप बढ़ाई जाओ, बढ़ाए जाओ कदम से कदम, बढ़ाए जाओ, टी कितना हो गया, 8, फोर्स अप्लाइड कितनी, 8 न्यूटन, पर कुछ बदला नहीं है, बदला नहीं है, क्लासिकल म्यूजिक कंसर्ट हो गया है, वैसे ही पेस पे चले जा रहा है, अब वही हो रहा है, 8 न्यूटन पे क्या मोशन हो रहा है, तो नेचर ऑफ फ्रिक्शन काइनेटिक है, ब्लॉक किस में, रिलेटिव मोशन में, वो तो 5.1 न्यूटन के बियॉन्ड ही आ गया था, वो तो मोशन में ही है, तो काइनेटिक फ्रिक्शन लगती रहेगी 4 न्यूटन, अब कुछ तो हाथ धर चुकी है, तो हो गई, बर्बाद हो चुकी है, अब तो वो, अब ये तब एक्ट करेगी एक्चुअली में जब अप्लाइड फोर्स छोड़ दोगे, अप्लाइड फोर्स नहीं लगाओगे तो ये उसको रेस्ट पे ले आएगी, अप्लाइड फोर्स लगाए रहो तो बस ये लगती रहेगी चुप चुप के, चुप चुप के 4 न्यूटन 4 न्यूटन लगती रहेगी, अब फोर्स बढ़ाए जाओ 10 न्यूटन 12 न्यूटन 16 न्यूटन, ये उतनी लगती रहेगी 4, लिमिटेड उतनी लगती रहेगी 4, उससे क्या होगा, अब एक्सीलरेशन बढ़ा सकते हैं, तो काइनेटिक फ्रिक्शन कदम से कदम नहीं बढ़ाती है, स्टैटिक फ्रिक्शन कदम से कदम बढ़ाती है, आप जितनी फोर्स लगाएंगे स्टैटिक फ्रिक्शन उतनी ही डेवलप होगी, फिर लिमिट आ जाएगी, फिर उसके बियॉन्ड मोशन क्रिएट हो जाएगा, फिर काइनेटिक फ्रिक्शन कांस्टेंट हो जाएगी, अब उतनी लगती रहेगी, नहीं तो कभी गाड़ी की स्पीड बढ़ी नहीं सकती थी, कभी आप एक्सेलरेट ही नहीं कर सकते थे, कोई फ्रिक्शन उतनी लग जाती तो स्पीड ही नहीं बढ़ती कभी, लेकिन ऐसा नहीं होता, क्यों नहीं होता, क्योंकि काइनेटिक फ्रिक्शन कांस्टेंट होती है, काइनेटिक फ्रिक्शन कांस्टेंट होती है, तो आपने फोर्स बढ़ाई, तो फोर्स बढ़ाई तो क्या हुआ, अप्लाइड फोर्स कितनी होगी, 8, फ्रिक्शन कितनी है, 4, यही है ना, एफ माइनस फ्रिक्शन शुड बी इक्वल टू एम ए, अप्लाइड फोर्स कितनी होगी, 8, फ्रिक्शन कितनी है, 4 ही रह गई, मास कितना, 1, ए की वैल्यू 4 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होगी, एक्सेलरेशन बढ़ गई, आपकी गाड़ी की स्पीड बढ़ जाएगी, दिस इज हाउ द फ्रिक्शन बिहेव, हाउ डज इट बिहेव, हाउ डज इट बिहेव, नाउ आई एम गोइंग टू लिस्ट दिस आइडिया इन अ ग्राफ, इतनी मेहनत करिए, ग्राफ बनाना तो बनता है, चलो मिलके बनाते हैं ग्राफ, चलो बनाए ग्राफ, लेट्स क्रिएट ए ग्राफ फॉर दिस आइडिया, थोड़ी जगह बनाते हैं ग्राफ बनाते हैं, थोड़ी और जगह बनाते हैं फिर ग्राफ बनाते हैं, चलो अब इतनी जगह है मेरे पास ग्राफ बनाने के लिए, लेट मी प्लॉट द ग्राफ ऑफ द अप्लाइड फोर्स एंड फ्रिक्शन, फ्रिक्शन यहां रखते हैं है ना, जो हमारे ज्यादा हमें देखना है जिसको, और अप्लाइड फोर्स यहां पर है, ठीक है, अब ये 0 से, ये 1, ये 2, ये 3, ये 4, ये 5, ये 6, ये 7, ये 8, और आगे भी चलता जाएगा मामला,
जितना आगे तक आप लेके जाना पसंद करते हैं ले रही हैं, 8, 9, ये फोर्स है अप्लाइड फोर्स, जो कि बेसिकली टाइम थे ना, अभी फोर्स है। फ्रिक्शन वर्सेस फोर्स ग्राफ है, एफ वर्सेस एफ, क्या बात है, एफ वर्सेस एफ, करेक्ट है, वेरी गुड, एक्सलेंट। और अब क्या हो रहा है, वैल्यूज देखो किसकी, इन दोनों कॉलम्स की, 0 0 ग्राफ स्टार्ट फ्रॉम ऑरिजिन, 1 1 क्या बात है, 2 2 क्या बात है, 4 4 क्या बात है, 5 5 क्या बात है, स्ट्रेट लाइन ग्राफ बिल्कुल ऐसे, ये 5, ये 1, ये 2, ये 3, ये 4, ये 5, ये 5 वाला पॉइंट और ये 5 वाला पॉइंट, ये वाला। सो ग्राफ क्या बना जी, बिल्कुल स्ट्रेट लाइन, समझ आ रही है, बिल्कुल स्ट्रेट लाइन, दोबारा बना देते, इस इज अ स्ट्रेट लाइन, क्लियर है, बिल्कुल क्लियर है सर। इसे देखो 1 2 3 4 5, 1 1, 2 2, 3 3, अरे दुश्मन को देख के अपना आकार बदलना, स्टैटिक फ्रिक्शन का रोल है, स्टैटिक फ्रिक्शन का रोल है, स्टैटिक फ्रिक्शन पे म्यू इंटू एन का फॉर्मूला नहीं लगता, स्टैटिक फ्रिक्शन पे म्यू इंटू एन का फॉर्मूला नहीं लगता है। Static friction is equal to the external force applied. This is what this graph shows. समझ आ रही है कि नहीं आ रही है? Limiting friction पे लगता है, limiting पे, ये सही है, पर किताबें लिख देती हैं ये mu s equal to mu l लिख देती हैं। कोई बात नहीं, आपको तो बात समझ में आ रही है। Fk पे लगता है mu k into n, Fk पे भी लगता है। देखो FL जो होती है दैट्स ग्रेटर देन इक्वल टू FS, स्टैटिक फ्रिक्शन बढ़ती जाती है, 1 न्यूटन, 2 न्यूटन, 3 न्यूटन, 4 न्यूटन, 5 न्यूटन, फिर नहीं बढ़ सकती उसके बियॉन्ड, उसकी लिमिटिंग वैल्यू आ गई है। और FK जो है दैट इज लेस देन FL, FL से कम है, FS से कम नहीं, FL से कम है, FS तो जीरो भी हो सकती है, स्टैटिक फ्रिक्शन 0.1 भी, 0.2, 0.5 भी हो सकती है, जीरो नहीं, 0.1, 0.2, 0.5 भी हो सकती है, नेग्लिजिबल मतलब 0.1 कम भी तो हो सकती है। अप्लाइड फोर्स अगर कम हो, अप्लाइड फोर्स 0.1 न्यूटन है तो स्टैटिक भी 0.1 होगी, तो कंपैरिजन स्टैटिक का काइनेटिक से होता ही नहीं है, दोनों के रीजन ही अलग हैं। काइनेटिक तब लगती है जब एक्चुअल रिलेटिव मोशन होता है, स्टैटिक तब लगती है जब जब रिलेटिव मोशन नहीं होता, टेंडेंसी ऑफ मोशन होता है, तो दोनों में कार्यक्रम मैच कैसे होगा, कंपैरिजन ही नहीं होता। तो कंपैरिजन करने के लिए बीच में किसको डाला, लिमिटिंग को, तो स्टैटिक का कंपैरिजन में लिमिटिंग से और काइनेटिक का कंपैरिजन में लिमिटिंग से, आपस में दोनों का कोई कंपैरिजन नहीं है। अब ये बात लेक्चर के शुरू में नहीं समझा सकते थे आपको, इतने यहां तक पहुंच के 2 घंटे लगा के फिर आपको समझ में आएगी ये बात कि लिमिटिंग फ्रिक्शन क्यों बनाई है, क्यों बनाई है, बताने के लिए कि स्टैटिक और ये अलग है, स्टैटिक फ्रिक्शन अलग है, काइनेटिक अलग है, बीच में लिमिटिंग कार है, बाउंड्री है एक तरीके की। सो नाउ वी हैव रीच काइनेटिक, उससे बीच में लिमिटिंग आ गई, ये लिमिटिंग, दिस इज अ लिमिटिंग फ्रिक्शन, दिस इज अ वैल्यू फॉर लिमिटिंग, मेंशन करो, मार्क करो, दैट इज अ लिमिटिंग फ्रिक्शन 5 न्यूटन। और तब तक इट वॉज स्टार्टिंग, इट दिस वॉज ऑल स्टार्टिंग, स्टैटिक वैल्यू वॉज इंक्रीजिंग। और याद रखना यह बात मैंने जो बोली है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टैटिक फ्रिक्शन पे म्यू इनटू एन नहीं लगता, बिल्कुल नहीं लगता, वो एक्सटर्नल के बराबर होती है, ध्यान रखना बिल्कुल। 2 न्यूटन फोर्स लगाओगे 2 लगेगी, 3 न्यूटन लगाओगे 3 लगेगी, 4 न्यूटन लगाओगे 4 लगेगी, 4.2 लगाओगे 4.2 लगेगी, एक्सटर्नल फोर्स के बराबर होती है, ग्राफ वो शो कर रहा है। तो म्यू इनटू एन फॉर्मूला लगता नहीं कैसा, लगता है ना, काइनेटिक पे लगता है ना, लिमिटिंग पे लगता है, स्टैटिक पे नहीं लगता है, इसलिए लॉ ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन कई बार अलग लिखे होते हैं। आगे आगे अब क्या होगा, अब 5 न्यूटन के बियॉन्ड देखो, यहां से 4 न्यूटन होगी फोर्स, कौन सी, फ्रिक्शन फोर्स, ये होगी, ये बन गया ग्राफ। अब इतना ही लगता रहेगा, फोर्स बढ़ाते जाओ, पर वो तो वैल्यू तो सेम ही होगी ना, वो तो 4 न्यूटन ही रह जाएगी। चलिए कनेक्ट कैसे करें आपस में, ये काइनेटिक होगी, दिस इज काइनेटिक, ये क्या है, ये वाला पॉइंट, ये जो टिप पॉइंट है, इस टिप पॉइंट को क्या बोलेंगे, दिस इज इंपेंडिंग, लिमिटिंग, ठीक है ना। इसको कनेक्ट कैसे करें, दिस ये मतलब ये वाला क्या आपका स्टैटिक, ये वाला काइनेटिक, इसको कनेक्ट कैसे करें, तो वेरियस हैव वेरियस बुक्स हैव द वेरियस वेज टू एक्सप्लेन, सो आई विल लाइक टू आल्सो एक्सप्लेन माय वर्जन्स,
सी फर्स्ट ऑफ ऑल सी दिस, ये ग्राफ ऑलमोस्ट सेम है। देखो ये वाला पार्ट समझ में आ गया आपको, कनेटिक वाला, ये वाला पार्ट आपको समझ में आ गया स्टैटिक वाला, बीच में ग्राफ जो ट्रांजिशन है वो समझ में। पढ़ लेते हैं। एज अप्लाइड फोर्स इंक्रीजेस सो डज अ फ्रिक्शन फोर्स, नेट फोर्स रिमेन जीरो एंड ऑब्जेक्ट डज नॉट मूव। ये कार्यक्रम किसका है? स्टैटिक का। स्टैटिक में क्या होता है? स्टैटिक फ्रिक्शन इज इक्वल टू एक्सटर्नल फोर्स, जिसकी वजह से एफ नेट कितनी हो जाती है? जीरो हो जाती है। तो ये दोनों आपस में बराबर होते हैं। ये बात समझाई गई है, हम सीख चुके हैं, समझ चुके हैं। फिर अब क्या होता है? मैक्सिमम फ्रिक्शन फोर्स आ गई कहां पर? ये आ गई इंपेंडिंग, हमने अभी बताया आपको, समझाया बिल्कुल। नॉट अप्लाइड फोर्स एक्सीड्स द फ्रिक्शन ऑब्जेक्ट एक्सेलरेट, सो यहां पर एक्सेलरेशन क्रिएट हो गई, एक्सेलरेशन क्रिएट हो गई, समझ आ रही है। वंस अगेन द फ्रिक्शन बैलेंसेज अप्लाइड फोर्स बट इट्स द लोअर काइनेटिक फ्रिक्शन, द ऑब्जेक्ट मूव्स विद द कॉन्स्टेंट स्पीड देयर ऑन। वो डिपेंड करता है, डिपेंड करता है ना, कि आपने क्या करी, एक एक्सेलरेशन लगाई, कैसे लगाई? अप्लाइड फोर्स, और फिर फ्रिक्शन आ गई, और फ्रिक्शन क्या हो गई? उसको अपोज करेगी। तो देयर इज अ पॉसिबिलिटी, देयर इज अ पॉसिबिलिटी इट कैन मूव विद द कॉन्स्टेंट स्पीड, पॉसिबल है ना। तो जितनी फोर्स आगे लग रही है उतनी पीछे लग रही है, लेकिन मोशन में आ चुका है तो फ्रिक्शन लग रही है, तो आपको तब भी एक्सेलरेट करना पड़ेगा, तब भी एक्सेलरेट करना पड़ेगा, क्योंकि फ्रिक्शन तो लग रही है, मोशन को मेंटेन करना पड़ेगा ना भाई। पर मोशन के मेंटेनेंस में कम फोर्स लग रही है, क्योंकि 4 न्यूटन फोर्स क्या थी? फ्रिक्शनल फोर्स, कौन सी? काइनेटिक वाली। और आपको कॉन्स्टेंट वेलोसिटी से गाड़ी चलानी है मान लो, तो आगे कितनी फोर्स लगाओगे? 4 न्यूटन, तो नेट फोर्स 0 हो जाएगी। उसको रेस्ट पे रखने के लिए आपको 5 न्यूटन लगानी पड़ रही थी, क्योंकि दुश्मन 5 न्यूटन का था, लेकिन उसके स्पीड को मेंटेन करने के लिए सिर्फ 4 न्यूटन लगानी पड़ रही है। हाँ, अगर आपको एक्सेलरेट करना है तो फिर फोर्स बढ़ाए जाओ, वो अलग बात है। ये क्या है? ओ, दिस शोज द ट्रांजिशन लाइक दिस, अ स्मूथ ट्रांजिशन Like this. Sometimes it might be a very slow delay. आप गाड़ी के अंदर बैठे हैं और गाड़ी को रेस्ट से मोशन में लेकर आए, ठीक है ना, तो कई बार झटके आ जाती है, कभी स्मूथ हो सकता है, जो गाड़ी ड्राइव कर रहा है उसको गाड़ी चलानी ना होती, और नया नया नौसिखिया ड्राइवर हो, तो कई बार पता ही नहीं चलता कब गाड़ी मोशन में आ गई, कई बार पता चलता है। सो देयर इज इम्पल्स काइंड ऑफ थिंग। सो ये वो है कि झटके से आ गई, दिस इज इम्पल्सिव बिहेवियर, झटके से ट्रांजिशन शो करना है ना, तो यूजुअली क्या शो करते हैं? स्मूथ ट्रांजिशन शो करते हैं, जैसे ये दिखाया, इट्स अ स्मूथ ट्रांजिशन। कुछ समय लगेगा ना, हल्का सा फ्रैक्शनल टाइम लगता है, फ्रैक्शनल टाइम लगता है, हल्की सी फोर्स ज्यादा होती है, 5 न्यूटन से 5.1 न्यूटन, मतलब मान लो ये 5 न्यूटन है, तो ये आपकी 5.1 न्यूटन हुई, और फिर क्या हुआ? फिर मोशन क्रिएट हो गया, उससे पहले क्या था? वो रेस्ट था। सो देयर इज अ ट्रांजिशन टाइम ओवर देयर, वो थोड़ा स्मूथ कर्व से दिखा देते, दिस इज लाइक अ स्मूथ कर्व विच शोज दैट इट इज इन अ ट्रांजिशन। तो इसी पूरे बिहेवियर को ही हम क्या बोलते हैं? इम्पेंडिंग बोलते हैं। दैट्स अ ट्रांजिशन स्टेट फ्रॉम द रेस्ट टू द मोशन, दैट्स बेसिकली वॉट इज नोन एज द इम्पेंडिंग स्टेट, राइट। सो इसमें क्या है? इसमें वो ट्रांजिशन टाइम नेगलिजिबल है, दैट ट्रांजिशन टाइम इज नेगलिजिबल। इसका मतलब 5.001 न्यूटन पर ही वो गाड़ी मोशन में आ गई, इंपल्सिव बिहेवियर हो गया, और इंपल्स तो बहुत स्ट्रॉन्ग फोर्स होती है, पता ही आप। सो सारे ग्राफ सही होते हैं, ये वाला भी सही है, ये वाला भी सही है, ज्यादातर ये वाला ग्राफ आपको मिलेगा। सो हम भी वैसे ही ग्राफ बना लेते हैं, अपने ग्राफ को पूरा कर लेते हैं, बट इट जस्ट लाइक द सेम ग्राफ लाइक दिस, दैट्स अ ट्रांजिशन, इट्स अ स्मूथ ट्रांजिशन। And we have seen the 3 different kinds of the friction, the static, the limiting, and the kinetic with one go. So we have understood this particular article. और अब आज को सलाम करते हुए जाते जाते कुछ उस मुद्दों को छेड़ते हुए जाएंगे जिनको हमने लेक्चर के शुरू में टच किया था, छेड़ा था, और वो आइडिया था, the friction is a necessary evil. I'm going to write the statement that the friction is a necessary evil. Why the friction is a necessary evil? Because the friction is necessary for walking, swimming, movement of the belts, conveyor belts, movement of the pulleys, any kind of रिलेटिव मोशन, फ्रिक्शन इज नेसेसरी, नहीं तो चीजें स्लिप करेंगी, हेंस इट्स अ रिक्विजिट फोर्स, चाहिए। इवल इसलिए, रीजन क्योंकि
वो एनर्जी को वेस्ट करती है. वंस द ऑब्जेक्ट्स आर स्लाइडिंग रिलेटिव टू ईच अदर, सो पोर्शन ऑफ एनर्जी ऑलवेज गेट्स कन्वर्टेड इनटू हीट बिकॉज इट इज अ ब्रेकिंग ऑफ द बॉन्ड्स. बॉन्ड्स ब्रेक करेंगे या फिर इलेक्ट्रॉन की एक्साइटेशन डी एक्साइटेशन होती है उस वजह से, सो डिफॉर्मिटीज हैं, सो डिफॉर्मेशन एनर्जीज आती है, एक्साइटेशन डी एक्साइटेशन एनर्जीज आती है जो कि लाइट की फॉर्म में दिखती है अगर वो विजिबल वेवलेंथ में हुई तो, नहीं तो इंफ्रारेड रीजन में हुई तो फिर हीट डेवलप हो जाएगी. सो अ पोर्शन ऑफ एनर्जी जो कि आप काइनेटिक एनर्जी देते हैं वो थोड़ी बहुत वेस्ट हो जाती है और वो हीट एनर्जी लाइट एनर्जी में अपीयर होती है. And hence it is an evil. So combine it, it's a necessary evil. So you get a 1 mark or a 2 mark question for this why. So in the subjective mode of course. Now there are steps to decrease or increase the friction. How to increase the friction is pe dekhte. Kyunki usually common life mein hum ye sochte hain ki aap friction ko kam karna hai. Aisa nahi hai. Hamesha aisa nahi hai. Bahut sari situation, bahut sari phenomena aise hain ki jab hum स्लिपिंग की कगार पे होते हैं, हमें स्लिप करने की टेंडेंसी हो जाती है तो फ्रिक्शन हमें बचाती है. और जब ये बात हमें पता चल गया तो हमने देखा कि जहां पे ज्यादा स्लिपरी सरफेस होगा वहां पे फ्रिक्शन को बढ़ा दो, जैसे कच्चे रास्ते होते हैं, जैसे जो वेट पिच होती है या वेट आउटफील्ड होती है एक सॉकर फील्ड की या क्रिकेट फील्ड की जिसमें प्लेयर स्लिप करते हैं तो क्या करते हैं, स्पाइक्स पहनते हैं. स्पाइक्स पहनने से क्या होगा, इंसिडेंट प्रेशर बढ़ जाता है. याद है द प्रेशर इज सपोज टू बी फोर्स अपॉन एरिया. तो स्पाइक से क्या होगा, ये पूरा जूता है, आपने जूता पहना है, ये कैसा जूता बना रहा हूं मैं, ये जो जूता है यू हैव द शू, शू का सरफेस बना देता हूं, ये आपका शू है हाँ, और शू के नीचे स्पाइक्स लगा दिए. तो स्पाइक्स लगाने से क्या होगा, वहां पे एरिया कम हो जाएगा, एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट कम हो जाएगा, एरिया कम हो जाएगा, प्रेशर बहुत बढ़ जाएगा और हाई इंसिडेंट प्रेशर में फिर वो बेसिक लॉज नहीं लगते हैं. हाई इंसिडेंट प्रेशर में फिर फ्रिक्शन या म्यू बहुत ज्यादा हो जाता है, इट एक्सीड्स, ये बढ़ जाता है, द वैल्यू फॉर द म्यू इंक्रीजेस एंड हेंस वी आर एबल टू इंक्रीज द फ्रिक्शन. ग्रूविंग्स देते हैं हम, क्या देते हैं, ग्रूव्स देते हैं टायर्स में, जूतों में, क्यों, ताकि वो रोड के ग्रूव्स के साथ ग्रिप क्रिएट करे. माउंटेनियरिंग पे जाते हैं, स्नो होती है, स्पाइक्स पहनते हैं, आइस स्केटिंग करते हैं, शार्प एड स्केट पहनते हैं, आइस के ऊपर फंस गए, स्केट वेड है नहीं, क्या करें, सॉडस्ट लेके जाते हैं, क्या सॉडस्ट, लक्कर का भूरा, उसको गिरा देते, क्रिएट्स फ्रिक्शन एंड यू कैन वॉक ऑन इट. आपने देखा है कई बार जब बारिश हो जाती है और फिर बॉलर को तब भी बॉलिंग करनी है, भाई बॉलिंग तो करेगा तो वो क्या करता है, आपने देखा होगा जब वो इतनी तेजी से, सीम बॉलर, स्पिन बॉलर्स के लिए इतनी प्रॉब्लम नहीं होती, जो सीम बॉलर्स होते हैं उन्हें इतनी दूर से आए होते हैं, बहुत मोमेंटम में होते हैं और उनको बॉल डिलीवरी जब कर देते हैं फिर उनको रुकना होता है, कौन रोकेगा, फ्रिक्शन. अब मान लो फ्रिक्शन ही नहीं, पानी है, बारिश हो रही है, फ्रिक्शन ही नहीं है, फिर क्या, गए, बॉल भी गई, वो भी गई, पता नहीं कौन पहले पहुंचेगा, बॉल या वो, तो क्या करेंगे, आपने देखा होगा वो ना पैर के पीछे होता है कि ऐसे ऐसे बहुत सारा सफेद सफेद रंग का धूरा पड़ा होता है, वो डाल देते हैं वहां पे, देखा होगा आपने कभी ना कभी, लॉन टेनिस में भी यूज करते हैं, सब जगह यूज करते हैं, वो डाल देंगे, क्या होगा, फ्रिक्शन इंक्रीज हो जाएगी वहां पे और फिर क्या होगा, फिर मोमेंटम से भागता हुआ बॉल डिलीवर करेगा, रुक जाएगा. सो दीज आर द वेज ऑफ इंक्रीजिंग द फ्रिक्शन, ये सारी बातें यहां पर लिखी हुई है. स्केटिंग से बचने के लिए हम करते हैं, कच्चा रोड पे और स्लिपरी होती है रेन में तो फिर हम क्या करते हैं, सैंड या ग्रेवल डाल देते हैं, देखा होगा आपने कच्चे रास्ते पे पत्थर पड़े होते हैं ज्यादा ज्यादा, है ना, गाड़ी किचन में धस गई, गाड़ी किचन में धस गई, क्या करें, अरे वो जो जो आपके टायर्स होते हैं टायर्स, उसके नीचे पत्थर लगा दो, उसके ऊपर चढ़ के वो बाहर आ जाएगी, यू इंक्रीज द फ्रिक्शन. वेट फ्रिक्शन था ना, गीली मिट्टी थी, धस गया था, और आपने क्या करा, आपने वहां पे पत्थर लगा दिए तो सॉलिड फ्रिक्शन क्रिएट करके बाहर आ गए. देखो वेट फ्रिक्शन करते हैं, फ्रिक्शन कम हो जाती है, सॉलिड हो गए तो बढ़ जाएगी, मजेदार है ना, बिल्कुल. और टायर्स हो गए, सोल्स हो गए, उसके अंदर ग्रूविंग्स होती है, क्यों होती है, फ्रिक्शन बढ़ जाती है, उससे रोलिंग थोड़ी आसान हो जाती है. माउंटेनियर्स जो होते हैं वो स्पाइक शूज पहनते हैं, बता दिया आपको. और एक्स्ट्रा स्मूथ, ये तो पहले बता दिया मैंने, एक्स्ट्रा स्मूथ कर दो चिपक जाएंगे, बिल्कुल आपने नई नई कोठी बनाई हो, वधिया वाला मार्बल लगाया हो, बिल्कुल उसकी घिसाई करवा दी हो,
चमकता हुआ शानदार और 10 साल पुरानी स्पेशल चप्पल घिसी हुई, है ना, पकड़े पापा की चप्पल घिसी हुई, वो पहन के भागते भागते आए अपने घर में, चप्पल वहीं लगी, पैर आगे चले गए। चप्पल चिपक जाएगी मार्बल के साथ में, चिपक जाएगी, हिलेगी नहीं, एनॉर्मस फ्रिक्शन आ जाएगी, पैर आगे चल जाए, गिर जाएंगे आप। करिएगा मत ऐसा, 10 साल पुरानी चप्पल रखिएगा मत। वी आर कमिंग टू द एंड ऑफ द लेक्चर, द लास्ट डे फॉर लास्ट थिंग फॉर टुडे इज सपोज टू बी हाउ टू रिड्यूस द फ्रिक्शन। हाउ टू रिड्यूस द फ्रिक्शन? फ्रिक्शन इज रिड्यूस व्हेन द एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट बिटवीन द टू रबिंग सर्फेसिस इज रिड्यूस, दिस इज डन विद द हेल्प ऑफ द रोलर्स। तो ये रोलिंग फ्रिक्शन से होता है, इज कमिंग फ्रॉम द रोलिंग फ्रिक्शन। एंड व्हील्स ऑफ द रोलर्स नॉट ओनली रिड्यूस द एरिया ऑफ द कॉन्टैक्ट बिटवीन द टू सर्फेस बट ऑल्सो मूव स्मूथली। तो फ्रिक्शन को रिड्यूस करने का तरीका क्या होता है कि जो ड्राई फ्रिक्शन है उसको या तो वेट फ्रिक्शन में रिड्यूस करो। वो कैसे करोगे? बाय ल्यूब्रिकेशन, बाय पेंट, पेंट लगा के, वॉर्निशेस लगा के, क्या करोगे उनको पॉलिश करोगे, पॉलिशिंग द सर्फेसेस, दैट इज बाय इंट्रोड्यूसिंग अ फ्लूइड लेयर बिटवीन द टू फ्लूइडलेस। हम बोलते हैं ना बुढ़ापे में क्या होते हैं, जोड़ जो होते हैं, जोड़ घुटने के जोड़ होते हैं हमारे जो दादा नानी के, वो थोड़े खराब होने लगते हैं। क्यों? ऑयलिंग खत्म हो जाती है, ग्रीसिंग खत्म हो जाती है। सो ल्यूब्रिकेट करेंगे आराम से चलेगा ना। दरवाजे होते हैं उनके जो हिंजेस होते हैं वाच करने लगते हैं, क्यों? ल्यूब्रिकेशन की कमी है। तो आपस में रगड़ खाती है चीजें, क्या करती है? रगड़ खाती है। तो क्या करते हैं? बीच में ऑयलिंग कर देते हैं, ग्रीसिंग कर देते हैं, पॉलिशिंग कर देते हैं, लेमिनेशन कर देते हैं। ये सारे इफेक्ट्स क्या होते हैं? वो जो एक फ्लूड को बीच में ले आते हैं, जैसे फ्लूड बीच में आ जाता है तो फिर क्या होता है? ड्राई फ्रिक्शन वेट फ्रिक्शन में कन्वर्ट हो जाती है, फ्रिक्शन थोड़ी कम हो जाती है, राइट? या फिर आप क्या करें, बॉल बेयरिंग्स का इस्तेमाल करें। तो बॉल बेयरिंग्स होती है वो क्या करती है? द बॉल बेयरिंग्स आर बेसिकली बेस्ड ऑन द फैक्ट दैट वी रिड्यूस द सॉलिड फ्रिक्शन। अब ड्राई को ड्राई में ही कन्वर्ट करा तो ड्राई के दो पार्ट्स हैं, स्लाइडिंग एंड रोलिंग। तो स्लाइडिंग फ्रिक्शन को वो रोलिंग फ्रिक्शन में कन्वर्ट कर देती है, इट कन्वर्ट्स the sliding friction into the rolling friction, that's what it is. So tipping create ho jati hai, tipping toppling create ho jati hai, wo rotate karne lagega, are bhai wheels nahi honge to of course slide karna mushkil ho jata hai. So that's the article for today was, that was the introduction of the friction. Introduction mein thoda zyada ho gaya, humne varieties of friction padhi, types of frictions padhi, bahut intricate cheeze padhi, atomic origin padha, graphs create kare, एनिमेशन देखें, बातें समझी, वराइटीज ऑफ फ्रिक्शन क्या होती हैं, ठीक है ना, लॉज ऑफ फ्रिक्शन क्या होते हैं, कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन की वेरियस वैल्यूज देखें, देखा कि सिमिलर सरफेस ऑफ फ्रिक्शन ज़्यादा होता है या डिसिमिलर सर्फेसिस में ज़्यादा होता है, फ्रिक्शन के टाइप्स देखें, देखा एस्परिडीज किसको बोलते हैं, हाई इंसिडेंट प्रेशर करेंगे तो क्या होगा, ठीक है, ये सारी बातें हमने आज देखी। सो मैंने थोड़े बहुत एनिमेशन भी दिखाए आपको और थोड़े बहुत हरकतें भी करके दिखाई, माचिस भी चला के दिखाई आपको। सो आप ये पूरा लेक्चर दोबारा देखिएगा, प्रॉपर न्यूज़ बनाइएगा और फिर मिलिएगा दोबारा से। आज के लिए साइन आउट करते हैं, राइट? कीप ऑन वॉचिंग माई वीडियोज़ फॉर बेटर फिजिक्स अंडरस्टैंडिंग। हैव अ नाइस।